نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، آمين يا رب العالمين. آج ہم انشاء اللہ تعالی 19th پارہ مکمل کریں گے اللہ تعالی کے اذن، اور سورۃ النبل کا یہ ایک حصہ مکمل ہوگا انشاء اللہ تعالی 20th پارے میں، اسی کی جو آج ہم جہاں پہ ختم کریں گے اسی کی کنٹینیویشن ہم پڑھیں گے انشاء اللہ تعالیٰ. تفسیر دیکھتے ہیں آیت نمبر 45 سے 59 تک سورۃ النمل. اس حصے میں آج کے ہم دو قوموں کا قصہ دیکھیں گے، ثمود کا اور لوط علیہ السلام کی قوم کا. ثمود کا تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا، قوم کا نام ہے جن کی طرف صالح علیہ السلام نبی بنا کے بھیجے گئے. لوط علیہ السلام کی قوم کا کوئی نام نہیں ملتا، بس قوم لوط کہا جاتا ہے، تو وہ تو آسان ہے، مگر باقی عاد کا بھی اور ثمود کا بھی نام آپ کو یاد ہونا چاہیے، اور ان کے طرف جو نبی بھیجے گئے وہ بھی یاد ہونے چاہیے. یہ قصہ بہت پہلے کا تھا، یعنی بنی اسرائیل وغیرہ کے آنے سے بھی بہت پہلے کا قصہ ہے، بہت پرانا قصہ ہے، بلکہ انفیکٹ ابراہیم علیہ السلام کے آنے سے بھی پہلے کا. اور ان کو اصحاب الحجر بھی کہا جاتا ہے، پتھروں والے، کیونکہ پہلے ہم پڑھ چکے کہ یہ پہاڑوں کو کار کر کر کے ان کے اندر گھر بنایا کرتے تھے، اور اپنے اور چیزیں جتنے بھی کام کے ہوتے تھے، بازار وغیرہ سب ان کے انہی پہاڑوں کے اندر ہی ہوتے تھے. تو بڑی مضبوط قوم تھی، بہت ترقی یافتہ جس کو کہیں گے قوم تھی. آج ہم ہی سوچتے ہیں کہ ہم بہت ترقی یافتہ ہیں، لیکن بڑی بڑی قومیں گزری ہیں پہلے، ایسا نہیں کہ آج کا زمانہ ہی کوئی بہت ایڈوانس زمانہ ہے، وہ بھی بہت ایڈوانس تھے. یہ الگ بات ہے کہ وہ آج اپنی داستانیں کہنے کو نہیں ہیں، لیکن کوئی کم نہیں تھے ترقی میں وہ. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور البتہ تحقیق بھیجا ہم نے ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو. ان کے کس چیز کے لیے بھیجا؟ ان اعبد اللہ، کہ اللہ کی عبادت کرو. جیسے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، ہر نبی ایک ہی پیغام لے کر آیا کہ صرف اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. یہ ایک یونیورسل میسج ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی نے پہنچایا. تو ہر نبی کا دین اسلام ہی تھا، اس کا مطلب کوئی اور چیزیں پریچ نہیں کرتے تھے. فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ، تو وہ ہو گئے دفعتاً دو فریق باہم جھگڑ رہے تھے. ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی موومنٹ چلتی ہے، کوئی دعوت و تبلیغ کا کام ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں ہر ایک سوسائٹی میں دو گروہ بن جاتے ہیں. ایک گروہ ہوتا ہے جو مان لیتا ہے اس کو، اور دوسرا گروہ لازمی انکار کرنے والوں کا ہوتا ہے. انکار کرنے والے بھی پھر وہیں تو نہیں رکتے، اس کے بعد وہ مخالفت پہ جم جاتے ہیں، اور اس طرح اور زیادہ دوریاں دونوں گروہ میں ہوتی چلی جاتی ہیں. تو ہمیشہ ایک گروہ تو حق پہ ہوتا ہے، دوسرا اکثر اپوزٹ سائڈ پہ کھڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اب ہمیں آج یہ دیکھنا چاہیے کہ جب ہماری سوسائٹی میں، ہماری امت میں جب دو گروہ بنتے ہیں، تو یہ تو اوپن چوائس ہے کہ دو گروہ ہوں گے، اور ہمارے پاس چوائس ہے ہم کس کے ساتھ ملتے ہیں. تو ہم کس کے ساتھ ہوتے ہیں؟ جو اللہ کے راستے کی طرف ہو یا جو اس کا مخالف ہو. کیونکہ یہاں پہ جیسے بتا دیا گیا نا، اس طرح ہمیشہ ہر دور میں ہر جگہ پہ ہوتا ہے. ایک گروہ حق کو مان لیتا ہے، دوسرا گروہ اس پیغام کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. تو ہم کس کی طرف ہیں؟ ایون آج مسلمانوں کے اندر بھی گروہ ہیں، یہ بھی آپ کو پتا ہی ہوگا، اندر بھی گروہ ہیں. ایک گروہ ہے جو دین سے الرجک رہتا ہے ہر وقت، جن کو دین پسند نہیں ہے، جو دین کی باتوں کی مذاق اڑاتے ہیں، ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں، بہت کرٹیسزم ہے،
बहुत उसके ऊपर बातें बनाते हैं, उनको उसमें बहुत कीड़े नजर आते हैं। दूसरा वो ग्रोह है जो दीन पे जमा हुआ, जो दीन पे चलता है, तो फिर कौन किसकी तरफ है? बाज दफा एक घर में रहते हुए अफराद भी इस तरह दो ग्रोहों में बंट जाते हैं, कोई एक चलना चाहता है, दूसरा उसकी मुखालफत करता है। तो जब हम चॉइस करने लगे ना, तो एक बात को हमेशा याद रखिएगा कि जो दोनों ग्रोह हैं उनको उनके जाहिरी उसके ऊपर ना जाइएगा कि जाहिर किसी का देखकर और उसके साथ आप खड़े हो जाएं। मिसाल के तौर पे इस मिसाल से देखें कि किसी के चेहरे पे दाढ़ी हो और उसने जुब्बा पहन लिया, तब आप कहें बस ये है दीनदार, एक ग्रोह ये है और दूसरा वो है, तो हमने तो इसकी तरफ नहीं होना। अब वो तकबीर और उस तरह नारे लगा रहे हैं और वो कर रहे हैं, तो आप सोचते हैं ये है अल्लाह वाला ग्रोह, लिहाजा इनकी तो मुखालफत नहीं करनी, ये तो बहुत अच्छी है, क्योंकि देखो ना इन्होंने दाढ़ी रखी हुई है, इनकी तकबीरें बुलंद हो रही हैं, नमाज पढ़ते हुए दिखाई जा रहे हैं, शलवारें ऊंची हैं, तो हमें तो बस इनका साथ चाहिए, इनके साथ होना चाहिए। हालांकि तारीख गवाह है कि बहुत सारे लोगों ने दीन का नाम लेकर और फिर अपने मकासद पूरे किए दीन के नाम पे ही, वो अल्लाह अकबर ही कहते हैं, वो दाढ़ियां ही रखते हैं, वो ऐसे हाल हुलिया बनाते हैं, लेकिन वो दीन को ही नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं, क्योंकि वो दीन को अपने कुछ एजेंडाज उनके होते हैं उसके लिए यूज करते हैं, और उनकी वजह से दीन दुनिया में बेइज्जत होता है। और आज भी कुछ ऐसा ही मामला है कि बाज लोगों ने इस दीन को समझने हाईजैक कर लिया, और वो अपने हाल हुलिये ऐसे दिखाते हैं कि हम तो हमसे पक्के तो कोई मुसलमान है ही नहीं, और अगर आप हमारे साथ हैं तो आप मुसलमान हैं, वरना तो आप कुछ भी नहीं है, वरना तो आपका खून भी जायज है और हर चीज जायज है, आपको जलाना भी जायज है, आपके ऊपर कुफर के फतवे हैं, सब कुछ है। तो देखना क्या चाहिए कि का कैरेक्टर भी उस तरह से साथ दे रहा है उनके हुलियों के या नहीं, ये तो नहीं वो उन हाल हुलियों को यूज करके लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे। इस्लाम नाम की तो कोई चीज नहीं है, हाल हुलिये बना लेने से इस्लामी तो कोई इस्लाम तो नहीं हो जाता। तो हम ये जाहिरी सूरतों से बाज दफा इतने इंप्रेस हो जाते हैं कि हम कहते हैं बस यही है, ये दीन का सिंबल है और इन इनके पीछे चलना चाहिए। सादा लोग मुसलमान जो होते हैं वो धोखा खा जाते हैं। तो कभी भी किसी को इस तरह से उनके हाल हुलियों से और इस चीज को देखकर फिर उनको ना क्राइटेरिया बनाए और उनको रोल मॉडल ना बनाए, उनका जब तक किरदार ना उसके मुताबिक हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार था। और आप सीरत में देख ही रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार कैसा था। उसके बाद आप बड़ी अच्छी तरह कंपैरिजन कर सकते हैं कि आज दुनिया में जो हो रहा है क्या वो उससे जरा भी मुमासलत रखता है जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। इसी तरह बाज ऐसे भी लोग होते हैं सोसाइटी में जो इन लोगों को फिर जब देखते हैं तो क्या समझते हैं कि ओ ये तो दीन जो इस्लाम है ना, बस वो तो बर्बरियत का हुक्म देता है, देखो कत्लो गारत सिखाता है, देखो ये हैं इस्लाम वाले, और वो उनको ही समझ लेते हैं कि बस ये हैं जो इस्लाम के रिप्रेजेंटेटिव हैं, हालांकि वो नहीं है, और लेकिन ये उन लोगों को देख के इस्लाम के ऊपर बातें बनाते हैं, उन लोगों को देख के लोगों को इस्लाम से बदजन करते हैं, देख लिया इस्लाम, देखा वो फलां वो भी हैं, वो फलां भी हैं, वो भी तो है ना मुसलमान, देखो क्या कर रहे हैं आज। तो किसने आपको कहा इस्लाम में तो, या हर एक जगह पे कुछ लोग होते हैं जो जिसको कहते हैं काली भेड़े, कुछ लोग होते हैं जो गलत तरीकों के ऊपर चल रहे होते हैं, उनको तो उसका रिप्रेजेंटेटिव नहीं कहा जा सकता, वो दीन के नुमाइंदे तो नहीं है, वो इस्लाम के नुमाइंदे तो नहीं है, और कोई दाढ़ी रख ले तो कोई इस्लाम का नुमाइंदा नहीं बन जाता। तो इस दौर में भी आंखें खोल के रखनी चाहिए, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कम वरजुकना इत्तिबाहु व अरिनल बातिला बातिलम वरजुकना इज्तिनाबहु, अल्लाह हक को हमें हक करके दिखा और उसके पीछे चलने की तौफीक दे, और बातिल को बातिल करके दिखा
اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما, کیونکہ حق و باطل بہت گڑمڑ ہو جاتا ہے اور انسان کنفیوز ہو جاتا ہے. تو اس وقت میں تو دو گروہ تھے, ایک کفر کا اور ایک وہ گروہ تھا جو کہ امید ہے آواز صحیح ہوگی لائیو براڈ کاسٹ پہ, بیچ میں کوئی کال آ گئی جس کی وجہ سے الحمدللہ. تو ایک گروہ ہمیشہ ہوتا ہے جو حق کی طرف ہوتا ہے, لیکن آج کے وقت میں وہ حق ہی اتنا جس کو کہیں گے گرے ایریا میں چلا گیا کہ کچھ سمجھ نہیں آتی لوگوں کو کہ کس کا ساتھ دیں اور کس کا نہیں, اور وہ پھر غلط لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اپنا ہمیشہ ایک یہ پیمانہ بنا لیں کہ ہم نے ایسے ہی نہیں کسی کے صرف حال حلیوں کو دیکھ کے ان کے پیچھے چل پڑنا, ان کی نعرہ تکبیر سن کے ان کے پیچھے ہو جانا, اور ان کو سوچ لینا کہ یہ نماز پڑھتے ہیں تو لہٰذا یہ صحیح ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خوارج کا ایک فتنہ کھڑا ہوا تھا, وہ بھی ایسے ہی تھے کہ اپنے آپ کو سب سے پکے اور سچے مسلمان کہتے تھے, بلکہ وہ کہتے تھے ہم سے زیادہ تو کوئی مسلمان ہے ہی نہیں, باقی کافر ہیں. تو قال یا قومی, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میری قوم, لم تستعجلون بالسیئات قبل الحسنہ, کیوں تم جلدی مانگ رہے ہو برائی کو بھلائی سے پہلے. برائی کون سی تھی؟ وہ کہنے لگے کہ اگر آپ سچے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو ہم تو آپ کا انکار کر رہے ہیں, کہ لے آئے نا ہمارے پاس عذاب. کہاں ہے عذاب؟ قریش مکہ بھی تو یہی کہتے تھے نا, سورہ معارج میں شروع ہی ہوتی ہے اسی سے. تو عذاب کی جلدی مانگ رہے ہیں حسنہ سے پہلے. الحسنہ کیا ہے یہاں پہ؟ بھلائی کیا ہے یہاں پہ؟ ایمان ہے بھلائی. کہ بجائے غور و فکر کرو, تم تھوڑا اس چیز کو سوچو کہ کس دعوت کی طرف ہمیں بلایا جا رہا ہے, کیا ہمیں پیغام دیا جا رہا ہے. تم الٹا جلدی کر رہے ہو عذاب میں, ایمان کو نہیں دیکھ رہے کہ یہ ایمان ہے, یہ کیا چیز ہے, ہم اس کو سمجھیں. الٹا تم یہ مانگ رہے ہو عذاب, بھلائی چھوڑ کے برائی کی طرف جا رہے ہو. لولا تستغفرون اللہ, کیوں نہیں تم اللہ سے استغفار کرتے. لعلکم ترحمون, تاکہ تم رحم کیے جاؤ. کیوں نہیں اللہ سے بخشش مانگتے؟ اب دیکھیں جو استغفار ہے نا, یہاں پہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ استغفار کا فائدہ یہ ہے, جب انسان اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالی کی طرف سے اس کے اوپر رحم ہوتا ہے. اور استغفار کیا چیز ہوتی ہے؟ کہ انسان واقعی اپنے گناہوں کے اوپر شرمندہ ہو, ندامت ہو, اس کو یہ پتا ہو کہ میں نے کیا کیا ہے اور جو میں نے کیا ہے وہ غلط کیا ہے. ایسا استغفار نہیں ہوتی یہ کہ انسان بس تسبیحیں جپتا رہے اور آج میں نے اتنے ٹائمز استغفار کر لی, اتنے ٹائمز کر لی. نہیں, انسان ندامت بھی ہو, شرمندگی بھی ہو, اور اپنی گناہ کا اقرار بھی ہو. ایسا بھی نہیں ہے کہ انسان یہ کہے ایسے کیا تو ہم نے کچھ نہیں, لیکن ہم استغفار مانگ لیتے ہیں, بڑی اچھی چیز ہے, سنا ہے کہ اس سے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں تو ہم استغفار مانگ لیتے ہیں, لیکن ویسے ہم نے کیا تو کچھ بھی نہیں ہے, ہم نے کیا کیا. بعض لوگ پوچھتے ہم نے کیا کیا ایسا, یعنی ان کو یہ شعور ہی نہیں. جب آپ سمجھتے ہی نہیں آپ نے کوئی غلط کیا ہے تو پھر کس چیز کے استغفار. اور واقعی جو فاسق ہوتا ہے نا, اس کو اپنے گناہ کچھ بھی نہیں لگتے, اس کو ایسے لگتا ہے جیسے ناک پہ بیٹھی ہوئی مکھی ایسے اڑا دی بس. جو مومن ہوتا ہے, حالانکہ وہ مومن ہے, اس کو لگے گا کہ جیسے میں پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوں, پہاڑ میرے اوپر لڑک آئے گا. وہ گناہ کرتا ہے, اس کو گناہ چیز ہی کچھ نہیں لگتے, ایسے لائٹ لگتے ہیں کہ اڑا دی مکھی ناک سے. اور دوسرا دیکھو کیسے یعنی اتنا ہر وقت خوف زدہ رہتا ہے کہ میرے اوپر یہ گر نہ جائے, یعنی اس کو اتنے بوجھل لگتے ہیں وہ گناہ. ہم کن میں سے ہیں؟ کیا ہمیں اپنے گناہ کبھی دکھائی بھی دیتے ہیں, یا کبھی گناہوں کا احساس بھی ہوتا ہے؟ ہم سے کوئی گناہ ہو گئے, ہم معافی مانگ رہے ہیں تو کسی گناہ کی مانگ رہے ہیں نا. تو یہ احساس نا اندر کہیں چھپا ہوتا ہے کہ ویسے میں نے کیا تو کچھ نہیں ہے, لیکن چلو میں کہہ دیتی ہوں, یہ دن ہے استغفار کرنے کے, چلو میں مانگ لیتی ہوں استغفار.
ये कोई इस्तगफार नहीं है। तो सबसे पहली चीज इसमें निदामत है, उसके बाद इकरार करना है अपने गुनाह का, और उसके बाद ये चीज है कि इंसान ये अपने अंदर अहद करे कि अब मैं दोबारा ये गुनाह नहीं करूंगी। ये अलग बात है कि इंसान ये जो बशरी तकाजा होता है, इंसान इंसान ही तो है ना, तो कमजोरी है इंसान के अंदर, भूल भी इंसान के साथ लगी हुई है, वो गुनाह दोबारा हो जाता है, वो अलग बात है। कम अज कम उस टाइम पे शऊर के साथ तो बस इस्तगफार करे कि मैं अब नहीं करूंगी। तो जो इंसान तौबा करता है, यहां पे हमें पता चला उसके ऊपर रहम होता है, और क्या मिलता है उसको? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा की ये रिवायत है, जो शख्स इस्तिगफार में लगा रहे अल्लाह ताला उसके लिए हर मुश्किल से निकलने के रास्ते पैदा फरमाएंगे और हर तंगी को कुशादगी में बदल देंगे और ऐसी जगह से उसको रिस्क देंगे जहां से उसको गुमान भी नहीं होगा। तो क्या क्या मिलेगा? हर दुश्वारी से निकलने के लिए रास्ता अल्लाह ताला निकाल दे। जो भी आपकी कोई मुश्किल है ना, आप इस्तगफार शुरू कर दें, उस मुश्किल से निकलने का रास्ता अल्लाह ताला कोई ना कोई बनाएगा। तंगी है कोई, उसे कुशादगी आ जाएगी, रिस्क की तंगी है और कोई तंगियां जिंदगी के अंदर, कुशादगी मिलेगी। और इसी तरह कोई और ऐसा कोई प्रॉब्लम है रिस्क रोजी का, अल्लाह ताला वहां से अता करेगा जहां से इंसान को वहमो गुमान भी नहीं होगा। इस्तगफार की बरकतें। नूह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को नसीहत फरमाई थी तो सूरह नूह में आता है, उन्होंने फरमाया था अपने परवरदिगार से मगफिरत मांगो, वो बड़ा बख्शने वाला है, वो तुमसे तुम पे आसमान से बारिशें बरसाएगा, तुम्हें माल और औलाद में तरक्की देगा, तुम्हारे लिए बाग पैदा करेगा, तुम्हारी खातिर नहरें चलाएगा। यानी उन्होंने इसके फवायद क्या बयान फरमाए, आसमान से बारिश, माल में औलाद लगी, बाग और नहरें जारी फरमाएगा अल्लाह ताला। ये चार फायदे जो कुरान में हैं, जो अल्लाह के नबी नूह अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाए। तो जिसको माल चाहिए वो भी यही करे, जिसको मुश्किलात से बचना है वो भी इस्तगफार शुरू कर दे, जिसको औलाद चाहिए वो बजाय पीरों फकीरों के वजीफों तवीजों के वो जो है ना इस पे अमल करे कि इस्तगफार करे। तो इस्तगफार से बहुत कुछ इंसान के काम बन जाते हैं। पर इस्तगफार के अल्फाज क्या है? वैसे तो इंसान अपने भी अल्फाज कोई यानी निदामत के जो भी उसको समझ में आते हैं बोले अल्लाह ताला के सामने, लेकिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन्नत में हमें मिलते हैं, 100 दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अल्फाज कहा करते थे एक दिन में और एक मजलिस में, ये भी आता है एक मजलिस में, रब्बिग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, ए मेरे रब मुझे माफ कर दे, मेरी तौबा कबूल कर ले, बेशक तू तौबा कबूल करने वाला और बहुत रहम फरमाने वाला है। तो इन अल्फाज को हम याद कर लें, इससे हमारी देखें मगफिरत भी होती जाएगी, हमारे गुनाह भी बख्शे जाएंगे और हमें दुनियावी भी कितनी सारी मुश्किल आते हैं जो हमारी हल हो सकती है। कौन नहीं है मुश्किल में आज, हर एक को कोई ना कोई मुश्किल है। तो इस्तगफार की यानी एक ये नहीं मैं कहूंगी कि आप तस्बीह पकड़ के जरूरी आप बैठें और फिर करें, चलते फिरते हर वक्त में इस्तगफार को अपना वजीफा बना लें। कोई उसका हिसाब नहीं है कि इतने ही टाइम्स करना है, जितना हो सके जितना हो सके। और भी अल्फाज हैं, अगर आपको ये नहीं आते तो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व तूबु इलैही, ये भी बड़ी मतलब अच्छे अल्फाज हैं इस्तगफार करने के लिए, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह भी कह सकते हैं। तो ये सारे अल्फाज आसान हैं, आप अगर ट्राई करना शुरू कर दें अपनी जुबान पे जारी रखें तो आहिस्ता आहिस्ता ये आदत बन जाएगी, और इंशाल्लाह ताला जब आदत बन जाएगी तो फिर कोई मुश्किल नहीं होगी। कोई एक इनमें से ले लें दुआ, अब अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ू अन्ना, यही ले लें। सारा साल ही हमें ये करनी है, हर वक्त ही हमें चाहिए, क्या हमें थोड़ी देर के लिए चाहिए बख्शिश? रमजान के रमजान चाहिए और वो भी आखिरी अशरे में सिर्फ? नहीं, हमें तो सारा वक्त ही चाहिए अल्लाह, सारा वक्त ही हम चाहते हैं तुम्हारे गुनाहों को मिटाता जाए। तो इसलिए ये नुस्खा बड़ा ही कारामत है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
सही मुस्लिम की ये रिवायत है, सजदे में ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा ग़फिर ली ज़म्बी कुल्लहू, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर दे सारे के सारे, दिक्कहू व जिल्लहू छोटे भी और बड़े भी, वह अव्वलहू व आखिरहू और अगले भी और पिछले भी, वह अलानियतहू व सिर्रहू और जाहिर भी और पोशीदा भी। इसमें सारे गुनाह आ गए ना, फिर छोटे बड़े अगले पिछले सारे, आगे जो करने वाली अल्लाह उनको भी माफ कर दे, अल्लाह जो पीछे कर चुके वो भी माफ कर दे, कुछ जाहिरी किए और कुछ छुप छुप के किए उनको भी माफ कर दे, सारों को ही माफ कर दे। ये सजदे की दुआ है, ये कितनी प्यारी दुआ है ना। तो अगर हम सजदों में अपने ये दुआ करना शुरू कर दे सजदे की तस्बीह के बाद, तो उसे फायदा ये होगा कि हर नमाज में कितनी ही दफा हम इस्तगफार कर लेंगे। तो अस्तगफार के जो फवायद हैं उनमें से एक ये भी फायदा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स चाहता है कि उसकी बुक ऑफ डीड्स, जो उसका अमाल नामा है, उसको खुश कर दे क़यामत के दिन, यानी वो अपना अमाल नामा देख के हैप्पी हो जाए, तो वो क्या करे, अस्तगफार की कसरत, बहुत ज्यादा अस्तगफार करे, तो आप बहुत खुश हो जाएंगे अपना अमाल नामा देख के। इसकी बड़ी बरकतें हैं अस्तगफार की। तो उन्होंने क्या फरमाया सालेह अलैहि सलाम ने कि तुम अस्तगफार क्यों नहीं करते, तो अस्तगफार कर लो अल्लाह तुम पे रहम करेगा। हम में से कौन है जिसको अल्लाह का रहम नहीं चाहिए, हम सबको चाहिए हम भी अस्तगफार करें, और इससे इंसान अजाब से भी बच जाता है। कुरान में है कि नबी जब तक आप इनके अंदर हैं और जब तक ये अस्तगफार करते रहते हैं तो इनके ऊपर अजाब नहीं आएगा। तो आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दुनिया से उठ गए, ये एक चीज थी जो कि यानी रुकावट थी अजाब के आगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं गए, अब हमारे पास सिर्फ एक चीज रह गई है जिससे हम अजाब को रोक सकते हैं और वो है इस्तगफार। अच्छा फिर उन्होंने आगे इसे क्या जवाब जाए इसके क्या इस्तगफार करें, आलु तैयरना, उन्होंने कहा हम बुरा शगुन लेते हैं, किससे, बीका व बीमा का, तेरे से भी और जो तेरे साथी हैं, जो तेरे पर ईमान लाने वाले हैं, हम तो बुरा शकून लेते हैं जिसको हम अपनी जुबान में कहते हैं ना मनहूस समझते हैं हम, यानी अल्लाह के नबी हैं और उनके बारे में कह रहे हैं हम तुझे मनहूस समझते हैं। असल में इनके यहाँ पे तो कुछ कहत साली सी आ गई थी, तो कहने लगे ये तुम लोगों की नहूसत है, तुम लोगों की वजह से ये हमारे मसले पड़ गए कि जो तुम हर वक्त हमें ये कहते रहते हो और ये करते हो। तो ये बदशगुनी उन्होंने ली सालेह अलैहि सलाम से और उनके साथियों से। काला तायरुकुम इंदल्लाह, उन्होंने फरमाया सालेह अलैहि सलाम ने तुम्हारा शकून अल्लाह के पास है, बल अंतुम कौमुन तुफ्तनून, बल्कि तुम एक कौम हो जो आजमाए जाओ। अच्छा अब थोड़ा सा ये देख लेते हैं पहले शगून लेने के बारे में, क्या हम शगुन ले सकते हैं इस तरह के हम किसी को कहें कि फलाना मनहूस है, ये दिन मनहूस है, सफर का महीना मनहूस है, इसमें कोई काम नहीं करना चाहिए, तेरा तारीख मनहूस है और फलाने तेरी शक्ल मनहूस है, तेरी शक्ल सुबह देख लूं तो मेरे काम खराब हो जाते हैं, और क्या नाम है उसका मंगल का दिन मनहूस है, वो बुध हर काम शुद्ध, बुध के दिन काम करो मंगल के दिन ना काम करो, आपने किया था ना मंगल के दिन जब भी आपका काम खराब हो गया, आपने तारीख ही ऐसी रखी थी तभी ये शादी नहीं चली। तो ये सब बातें शिर्क तक लेके जाती हैं, शिर्क तक। इसलिए कि हम क्या कह रहे हैं असल में कि इनके अंदर ताकत है, इस तारीख में ताकत है, इस महीने में ताकत है, काली बिल्ली में ताकत है, फलां दिन में ताकत है कि वो भी किसी के कामों को संवार सके या बिगाड़ सके, जबकि हम जानते हैं कि अन्नाफे और अद्दार अल्लाह की सिफात है, वो ही खैर व शर उसकी तरफ से ही आता है। इब्ने हजर तो यहां तक फरमाते हैं कि बदशगुनी की वजह से सफर को तर्क कर देना कबीरा गुनाह है, कबीरा गुनाह है। कभी जो सोचा इस बात का, ओ नहीं जी वो जो अच्छा पता चला अब मैं ना दो दफा निकली हूं तो आगे मैंने ये देख लिया तो ऐसे हो गया, तो चलो या काली बिल्ली वाला तो शायद अब पता नहीं कम हो गया होगा, हमने अपने भी तो शगुन कई बनाए हैं, तो ऐसे हो गया इस तरह से हुआ, तो फिर मैंने कहा ये तो सही नहीं है, ये तो एक बदशगुनी हो गई, तो मैं वापस आ गई, कबीरा गुनाह है। ये कोई मामूली बात नहीं है, क्योंकि इसका अकीदे से ताल्लुक है। तो बदशगुनी की वजह से कामों से रुक जाना
یہ غلط ہے، بلکہ الٹا اس کام کو کر لینا چاہیے، کالی بلی نے راستہ کٹا میں اور کروں گی، کوئی بات نہیں. اس کا مطلب ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، 10 محرم کو شادی کر لیا یہ تو بہت بڑا گناہ ہو گیا، یہ کام خراب ہو گیا، اسی لیے خراب ہوا نا، اپنے 10 محرم کو کی تھی، منڈیر پہ کبوا بول لیا، اور فلانا مہمان آ جائے گا، جوتی پہ جوتی چڑھ گئی، یہ ہو جائے گا. کیوں ہم بدشگونیاں لے کے اپنا عقیدہ خراب کر رہے ہیں؟ دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کبھی ایسا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی برا شگون نہیں لیا، ورنہ تو ان کے ہاں تو اتنے زیادہ مسئلے مسائل ہوتے تھے، کبھی جنگوں میں جانا ہے تو کبھی کچھ ہے، تو وہ کہتے تھے لو اب تمہارے نحوست کی یہ بات کہہ دی ہے، تم نے ایسا منحوس بات کر دیا ہے، تم نے یہ کہہ دیا ہے، اور ایسا ایسا ہو گیا تو اب چلو ہم جاتے ہی نہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا شگون ضرور لیا. اس کی ایک مثال ہے، صلح حدیبیہ کے وقت میں سہیل جو تھا بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، تو وہ جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دور سے ہی دیکھا فرمایا کہ سہیل ہے، اب معاملہ سہل ہو جائے گا، یعنی ان کے نام سے ایک اچھا شگون لیا. تو اچھا آپ لے سکتے، لیکن اس طرح کا برا لینا کہ اس کی وجہ سے ایسے ہے، اس کی نحوست سے ایسے ہے، یہ درست نہیں ہے. یہ جی حالت کی باتیں ہیں، اور افسوس سے تو یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ کئی یہ مغربی ممالک میں بھی، ویسٹ میں بھی اس طرح کے شگون بدشگونیاں لی جاتی ہیں. بعض لوگ اس حدیث کا بڑا حوالہ دیتے ہیں، نہیں جی حدیث میں ہے کہ جو ہے نحوست جو ہے وہ عورت میں ہے، پڑوسی میں ہے، گھوڑے میں ہے. واقعی یہ حدیث ہے، صحیح ہے یہ حدیث، مگر جب انسان کو یعنی بغیر کسی ٹیچر کے جب کوئی پڑھتا ہے نا، تو یہی معاملہ ہوتا ہے، پھر یہ اپنی طرف سے ہی اس کے مطلب بیان ہونے شروع ہو جاتے ہیں. دیکھو تو صحیح کہ اس کے مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے. یہ نہیں ہے کہ بھئی یہ منحوس ہیں، اور تو عورت کوئی گھر میں لے آئے تو عورت منحوس، یہ عورت میرے لیے صحیح نہیں رہی، جب سے یہ آئی ہے میرا کاروبار بند ہو گیا، میرا فلاں ہو گیا، مجھے یہ نقصان ہو گیا، میں بیمار ہو گیا، اسے شادی کی، یہ نحوست ہے. یہ چیز نہیں ہے، یہ مطلب نہیں ہے عورت کے منحوس، بلکہ کیا یہاں پہ مطلب ہے کہ یہ جو 3 چیزیں ہیں نا، ان کی برائی انسان کے لیے بڑی بری ثابت ہوتی ہے. کیسے؟ کہ اگر عورت بری مل جائے کسی کو تو بتائیں کیا ہوتا، پھر اس کی تو زندگی جہنم بن جاتی ہے. اگر گھوڑا برا مل جائے عورت کی، فرمایا اور پڑوسی، ہاں پڑوسی اگر برا مل جائے، اب وہ پتا کہ اگر کوئی کسی کا نیبر برا ہو تو اس کے لیے بھی زندگی بڑی مشکل ہو جاتی. تو تیسرا گھوڑے کی بات فرمائی، اگر گھوڑا برا مل گیا تو ظاہر ہے اس کے اوپر سوار ہو کے سفروں پہ جانا ہے. اگر وہ برا، اس زمانے میں تو آپ کو پتا کیسے کیسے سفر ہوتے تھے، نہ رستوں کے اندر کوئی ہوٹل ہے، نہ کوئی ایسی آبادیاں آتی تھیں، لمبے لمبے سفر صحراؤں میں بھی کرتے تھے، جنگوں میں بھی جاتے تھے، گھوڑوں پہ جاتے تھے. تو اگر وہ بھی خراب ہوا، اگر اس میں برائی ہوئی، تو پھر انسان کی زندگی بھی جا سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان چیزوں کے اندر ہے، بلکہ ان کی وجہ سے کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، اگر وہ برے ہو جائیں تو زندگی کئی چیزیں خراب ہو جاتی ہیں، اگر وہ اچھے ہوں تو زندگی سنور جاتی ہے. خوشبختی کی علامت فرمایا نیک عورت کسی کو مل جائے تو اس لیے ایسی باتیں کرنا کہ یہ چیزوں کے اندر نحوست ہے، یہ صحیح نہیں ہے. لوگ اپنی اسی وجہ سے اپنی اولاد کو بعض دفعہ خطرات سے بچانے کے لیے امام ضامن باندھتے ہیں، شادی ہونے لگی کسی کی، دولہے کو امام ضامن باندھا جا رہا ہے، رجب کے مہینے میں نقصان سے بچنے کے لیے کنڈے دیے جا رہے ہیں. یہ اتنی زیادہ کامن ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیزیں ہیں، ان چیزوں کو ہمیں ختم کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ انہیں کے اوپر ہاں بھائی اس سے بچنا ہی چاہیے. کیوں بچنا چاہیے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بھی اس عقیدے کو اپنا لیا کہ ضرور اس میں کچھ ہے ہی نہیں، ہم کچھ یہ تو نہیں سوچتے، لیکن ہم کہتے ہیں چلو پھر بھی بچنا بہتر. نہیں، کسی کالم دین تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، انہوں نے اپنے بیٹے کی جب شادی کی تو عین 10 محرم پہ کی. میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کچھ نہیں ہوتا، تو تمہارا شگون تو اللہ کے پاس ہے،
یعنی تمہارا اعمال نامہ ہے جو تمہارا شگون ہے، تم اپنی انسان کو اپنے گناہوں کی وجہ سے شامت آتی ہوتی ہے، یہ کوئی انسان نہیں ہے ہوتے کہ وہ منحوس ہے. بل انتم قوم تفتنون، بلکہ تم ایک گروہ ہو جو آزمائے جا رہے ہو. آزمائے جا رہے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ایسا گروہ ہو تم کہ جس میں جس کو جس کے اوپر ایک آزمائش آئی ہوئی ہے، اور آزمائش یہاں پہ دو امیدہ فون پہ اب آواز صحیح ہوگی، معذرت ہے کچھ کالز بیچ میں آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے آواز میں انٹرپشن ہوتی ہے، بات مجھے پھر ذہن سے نکل جاتی. اچھا ہم پڑھ رہے تھے کہ تم ایک گروہ جو آزمائے جا رہے ہو، یعنی آزمائش کیا ہے؟ آزمائش یہ بھی ہوتی ہے کہ کسی کے گناہوں کی وجہ سے اس کے اوپر ایک اللہ کی طرف سے آزمائش ڈال دی جاتی ہے، یہ اس کے گناہوں کی نحوست ہوتی ہے، یہ جو ان کے ساتھ تھا. اس کے علاوہ بھی آزمائش کی قسمیں ہوتی ہیں، آپ کسی کے اوپر کوئی ایسے مشکل وقت دیکھیں تو اس کا مطلب یہی ضروری نہیں ہے کہ ہاں یہ بھی دیکھا اس کی شامت اعمال ہی ہے، یہ ایسے کرتے تھے نا اس لیے ایسے ہوا، نہیں ضروری نہیں. اور ہمیں کسی کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کہنی چاہیے. اور بھی دو وجوہات ہوتی ہیں کسی کے اوپر آزمائش آنے کی. دوسری اور دو وجوہات کیا ہیں؟ نمبر ٹو کہ انسان کے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹانے کے لیے اس کے اوپر کوئی آزمائشیں بھیجتا ہے تاکہ اس کے گناہ معاف کر دے، اس کو پاک صاف کر دے، اس کو بخش دے، سبحان اللہ. اور تیسری چیز کس وجہ سے آزمائش آتی ہے؟ جو کہ جیسے انبیاء کے اوپر آئیں، ان کی تو یہ دونوں ہی وجوہات نہیں تھی جو میں نے آپ کو بیان کی ہیں، لیکن ان کے اوپر تو صحیح آزمائشیں آئیں، پھر ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ہم تو فوراً لوگوں کے ڈھونڈنے شروع ہو جاتے نا، کیا کیا اس نے، اچھا یہ کرتا تھا نا اس لیے ایسا ہوا ہے. نہیں ضروری نہیں ہے. دیکھیں انبیاء کے اوپر جتنے سخت حالات آئے ہیں، جتنے وہ آزمائے گئے ہیں نا، اتنا کوئی بھی نہیں آزمایا گیا. اور جتنا کسی کا دین بھی اسٹرانگ ہوتا ہے اتنی بڑی بڑی اس کے اوپر آزمائشیں بھی آتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ٹیسٹ بھی کرتا. تو تیسری چیز کس وجہ سے کس کے اوپر آزمائش آتی ہے؟ اس کے درجے بلند کرنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ. اور وہ اپنے جیسے عام لوگ جو ہوتے ہیں، عام لوگوں کی بات ہو رہی ہے، وہ اپنے اعمال سے ان درجات میں تک نہیں پہنچ پا رہے ہوتے جو درجے اللہ تعالیٰ ان کو دینا چاہتا ہے. تو اب وہ ان کی نیکیاں اتنی نہیں ہیں، وہ اتنی نہیں کر پا رہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر آزمائش ڈال دیتا ہے جس سے وہ صبر کرتے ہیں اور وہ ان درجات کو پا لیتے ہیں جو اللہ نے جنت میں بلند درجے ان کے لیے رکھے ہوئے ہیں، سبحان اللہ. تو ہمیں نہیں پتا ہوتا کس وجہ سے آزمائش آ رہی ہے اور اس میں کیا خیر اللہ تعالیٰ نے رکھی. اگر گناہ مٹ جاتے ہیں وہ بھی بہت بڑی خیر ہے نا، اس سے بڑی اچھی بات کیا ہو سکتی. اگر درجے بلند ہو رہے ہیں وہ بھی ایک خیر ہے. اور اگر انسان کے اپنے گناہوں کی شامت ہے جو کہ دیکھنا چاہیے اپنے اندر، جب اپنے اوپر کوئی آزمائش ہے، دوسروں کے لیے نہیں دیکھیں اپنے لیے، اپنے اوپر جب کوئی آزمائش ہے، تو اگر واقعی شامت اعمال ہے اور اس کی وجہ سے یہ آزمائش آئی ہے تو پھر بھی یہ خیر ہے. اس لیے کہ انسان پھر سیلف ریفلیکشن اپنے اندر جھانکتا ہے کہ دیکھیں میں نے کیا غلط کیا ہے جس کی وجہ سے میرے اوپر یہ مسئلہ آیا. اپنے اعمال کو جانچنے کا موقع ملتا ہے. ویسے انسان اپنے اوپر زیادہ تر نہیں ایسی اپنا انالیسس کرتا، اپنے محاسبہ نہیں کرتا، لیکن جب ایسے ہی کوئی چیز آتی ہے تو جو سلیم الفطرت لوگ ہوتے ہیں، انسان بیٹھتا ہے سوچتا ہے میں نے کدھر کدھر غلطیاں کی، میں نے کیا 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 ہے، مجھے کہاں اصلاح کرنی ہے، کہیں میرے اس عمل کی وجہ سے تو نہیں میرے پر یہ آزمائش آئی، کہیں یہ فلاں چیز میں کرتی ہوں اس کی وجہ سے تو نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ مجھے جگانا چاہتا ہے، یہ میرے گناہوں کے اپنے نتیجے ہیں کہ جو یہ چیز ہوئی ہے میرے ساتھ، میں اس چیز کو چھوڑ دوں تو اس میں بھی خیر ہو گئی. لیکن بعض لوگ پھر بھی یہ نہیں سوچتے، وہ پھر بھی آزمائش آنے پہ کہتے ہیں ہائے ہم نے کیا ایسا گناہ کر دیا کہ ہمارے پر یہ آ گئی، کیا میں نے ایسا کر دیا تھا،
यानी कि मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया, मैं तो बिल्कुल पाक साफ हूं, पाकीजा हूं, और ये कोई नाउजुबिल्ला कोई अल्लाह का जुल्म था। और अगर वाकई इंसान के अंदर कोई भी चीज़ है, अव्वल तो पहले देखना ही चाहिए और अपने गुनाहों को दूर करने की अपने से कोशिश करनी चाहिए, और उनको समझना चाहिए ये है नहुसत। दूसरों को बजाय मनहूस समझने के ना अपने गुनाहों को मनहूस समझे, हमने ये किया था ना, ये क्यों नहीं कोई समझता कि शादियों पे हमने ये किया था, इसकी नहुसत है। यही क्यों समझते हैं कि जी फलाना आ गया था ना, वो देखे वो उसकी वो उस औरत की परछाई पड़ गई, वो तो उसका अपना नहीं घर बसा हुआ, बस वो आई थी उसकी वजह से ऐसा हो गया, उसकी नहुसत। हम लोगों को क्यों कहते हैं और वक्त को क्यों कहते हैं, चीजों में क्यों नहुसत ढूंढते हैं, खुद अपने अमाल में नहीं कभी तलाश करते कि मेरे गुनाहों की भी तो कोई नहुसत है या नहीं है। जैसे हर चीज की एक हम अपनी अपने जहन के अंदर एक बनाया हुआ है, ये चीज की नहुसत, ये चीज की नहुसत, गुनाहों की नहुसत क्यों नहीं कोई समझता कि ये जो हमारे घर में मुसीबत आई है ये हमारे गुनाहों की नहुसत से आई है, हमें गुनाह छोड़ने हैं, पूरी फैमिली बैठ के उसके ऊपर बात करें। तो जब अपने ऊपर कोई आए तो सबसे पहले इस चीज को देखा जाए, फिर उस वक्त ये ना सोच के बैठ जाए हमारे तो बस दर्जे बुलंद हो रहे हैं ना इसलिए, नहीं पहले देखें हमारे गुनाह क्या है, हमारी कहाँ कहाँ गलतियां हैं, और उसमें अपना सख्त मुहासबा करें, उसके बाद ये सोचें कि ये चीज मुझे जिंदगी से निकालनी है, ये सारा वजह ये चीज बनी है। जैसे कि इंसान के घर में कई दफा कोई बीमारी हो जाती है तो आप वो करते हैं ना डिसइंफेक्ट करते हैं हर चीज को, ये भाई जर्म्स यहां से लगे होंगे, ये डोर नॉब से, ये नलकों से, ये फलान चीज से, तो आप हर चीज को डिसइंफेक्ट करते हैं, आप कहते हैं यहां से जरासीम आए हैं, तो ये गुनाह भी जरासीम है जिनकी वजह से इंसान की जिंदगी में मुश्किल आती हैं, परेशानियां आती हैं, मसले पैदा होते हैं। तो हमेशा याद रखें जब हम मुश्किल के अंदर पड़े हर वक्त पहले अपना मुहासबा करें, अपने आप को चेक करें मैं कहां रॉन्ग। वकाना फिल मदीना थी तिस आतु रहतिन, थे शहर में 9 ग्रोह या 9 जत्थे ग्रुप, 9 सरदार थे कहते हैं या 9 कबीले थे जो भी था। वो क्या करते थे, युफ्सिदूना फिल अर्ध, वो बड़ा फसाद करते थे जमीन में, वला युस्लिहून और नहीं इसलाह करते थे। फसाद सबसे बड़ा कौन सा है, कुफर जो है ना ये फसादी की किस्म है, और ईमान है जो इसलाह है, इससे जमीन में इसलाह होती है। तो उन्होंने ये जो 9 राहतिन थे उन्होंने बहुत फसाद किया, सरकशी की, ये प्लानिंग की कि सौले अलैहिस्सलाम की ऊंटनी को, वो आपको ऊंटनी का सारा किस्सा पता है, दोबारा नहीं बताने की जरूरत, तो उसकी कूंचे काट देंगे, उसको मार देंगे। यहां से ये पता चलता है कि उनके जो लीडर थे ना उनका हाल क्या था, वो कितने फसादी थे, और जिस जगह पे ऐसे लीडरानों 9 थे उनके, 9 कबीलों के 9 लीडर समझ लें, तो जब किसी सोसाइटी में ऐसे लोग हों टॉप पे तो फिर वहां पे क्या हाल होगा, फिर तो वो कौम बर्बाद ही होगी ना जिन्होंने ऐसे लोगों को अपने सर पे बिठाया होगा। क्योंकि आम आवाम तो बस अंधाधुंध सरदारों के पीछे चलते हैं, बड़ों के पीछे चलते हैं। तो ये 9 आदमी शर की कुंजियां थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुछ लोग खैर की कुंजियां होते हैं, कुछ शर की कुंजी, कुंजी समझते हैं चाबी, यानी कुछ से खैर ही निकलती है, खैर ही उनसे फैलती है, वो जहां जाते हैं खैर ही फैलाते हैं, और कुछ शर की कुंजियां होते हैं वो जिधर जाते हैं फसाद, जिधर जाते हैं इधर वो जिसको हम कहते हैं तीली लगा दी, इधर तीली लगा दी, उधर लगा दी, उधर शर फैला दिया, उधर उसको कान में कुछ डाल दिया, उधर उसको उकसा दिया, उसको जरा दे दी कि वो कि तुम ये करो, उकसाना भी तो एक होता ना, इधर इसको उकसा दिया उधर उसको उकसा दिया, चलो जी फसाद शुरू हो गया। अच्छे भले घर में बैठे हुए लोगों को किसी को ऐसे उकसाना ही मेरे ख्याल होगा इसके लिए कि इस तरह से कर दिया कि वो अब फसाद के लिए तैयार हो गया और खुद चलते बने। तो
وہ بھی لوگ تھے جو فساد کرنے والے تھے، اصلاح نہیں کر رہے تھے معاشرے میں، بلکہ فساد کی چابیاں تھے. اس کا مطلب ہے کہ سب لوگ ایکول نہیں ہوتے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ہر معاشرے میں جو فساد چاہتے ہیں اور فساد پھیلاتے ہیں. ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا چاہیے. اور ہمیں خود کو بھی دیکھنا ہے کہ ہم کیا ہیں، میں خیر کی کنجی ہوں یا میں شر کی کنجی ہوں، میرے سے دوسروں کی زندگیوں میں خیر پھیل رہی ہے یا شر پھیل رہا ہے، میں جدھر سے نکلتی ہوں وہاں پہ پیچھے لڑائیاں چھوڑ کے آتی ہوں یا صلح صفائی اور بات چھوڑ کے آتی ہوں. یہ تو نہیں میں کسی کے گھر سے نکلتی ہوں پیچھے ان کی لڑائیاں شروع ہو جائیں کیونکہ میں کچھ نہ کچھ وہاں پہ آگ لگا آئی ہوں اپنی زبان سے، اپنے کسی کام سے. تو یہ ہمیں خیر کی کنجیاں بننا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بنا دے، میٹھی گولیاں بنا دے ہمیں، ہم جہاں جائیں ہماری اتنی مٹھاس ہو کہ سب جگہ کو میٹھا کر دیں. اللہ تعالیٰ ہماری کڑواہٹیں نکال دیں ہمارے اندر سے، ہم نیم کے پتے نہ بنے جو منہ میں ڈالتے ہی کڑواہٹ محسوس ہوتی ہے، کڑوے ہوتے ہیں. تو قالو، انہوں نے کہا، یہ اب کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہ وہی جو 9 لوگ تھے ان کی بات ہو رہی ہے. تقاسموا باللہ، قسم کھاؤ اللہ کی، لنبیتنہ، البتہ ہم ضرور رات کو حملہ کریں گے اس پہ. اب یہ بیٹھ کے نا پلاٹنگ ہو رہی، ان کی پلاٹنگ کی بات بتائی جا رہی ہے کہ کیا وہ اس وقت منصوبہ بندی کر رہے تھے. اور دیکھیں حیرت کی بات یہ ہوگی، آپ کو لگے گی کہ وہ کس کی قسم کھا رہے ہیں؟ اللہ کی. اور کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم حملہ کریں گے اس پہ. اس پہ کس پہ؟ لوط علیہ السلام پہ، وہ آلہ اور اس کے گھر والوں پہ. یعنی پلاننگ کر رہے ہیں قتل کی اور قسم کھا رہے ہیں اللہ کی. اس کا مطلب ہے دنیا میں پہلے بھی ایسے لوگ گزرے ہیں جو اللہ کی قسمیں کھا کھا کے برائیاں کرتے تھے، قتل کا منصوبہ بنا رہے. وہ بھی کس کے قتل کا؟ نبی کے اور اس کے گھر والوں کے. تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جس نے بس اللہ کی قسم کھا لی تو اب ہم فوراً یقین کر لیں. جس نے اللہ کی قسم کھائی تھی تو ٹھیک ہی ہوگی پھر بات. اللہ کی قسم کھانی ہمیشہ، قسم تو ویسے ہی نہیں کبھی جھوٹی کھانی، لیکن اللہ کا نام لے کے اس کو گواہ بنا کے جو قسم کھائی جائے اس میں کتنا محتاط ہونا چاہیے. پھر بھی اس وقت بھی تھا اور آج تو یہ بہت ہی آسان ہے لوگوں کے لیے کہ اللہ کی قسمیں کھا کھا کے جھوٹ بول اور فراڈ کرتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں لوگوں کو. اور جو بھولے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں نہیں اس نے اللہ کی قسم کھا لی تھی نا. تو خود بھی آنکھیں کھول کے دیکھنا چاہیے کہ واقعی یہ بات حق بھی ہے یا نہیں. اور یہ نہیں کہ اس نے قسم کھا لی اور اس نے کہہ دیا یہ چیز صحیح ہے یا یہ میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں تو وہ صحیح ہو جاتی ہے کیونکہ اس نے قسم جو کھائی. تو انہوں نے آپس میں مل کے یہ پروگرام بنایا تھا اور مل کے یہ قسم کھائی تھی، ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوئے تھے. شریک ہونے سے کیا فائدہ تھا ان کو؟ کہ کوئی بھی پھر ہمارے خلاف کھڑا نہیں ہوگا نا. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جب قتل کا انہوں نے منصوبہ بنایا تھا تو کیا کیا تھا کہ سارے مل گئے تھے اور انہوں نے کہا تھا ہر قبیلے سے ایک ایک بندہ جائے گا تاکہ بعد میں کوئی کچھ کہہ ہی نہ سکے کسی کو. ان کے خاندان والے ہمیں کچھ بھی نہیں کہہ سکیں گے، دیت پہ ہی ان کو راضی ہونا پڑے گا. تو اور دوسری بات یہ کہ اللہ کا نام وہ بھی جانتے تھے، ان کو بھی پتا تھا اللہ کون ہے، اس لیے اب اس بڑے کی قسم کھائی، لیکن اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے اور اللہ ہی کہتے تھے، کوئی اور نام نہیں تھا، اللہ ہی کہتے تھے. آج ہم سوچتے ہیں کہ جب ہم اللہ کا نام جانتے ہیں نا تو بس پھر اس کے بعد اللہ کو خدا ماننے کے بعد اب چاہے کوئی شرک کر رہا ہے چاہے کوئی کچھ ہے سب ٹھیک ہو گیا، سب جائز ہو گیا. کیونکہ اللہ کو جو مانتے ہیں، تو اللہ کو مانتے ہی تو قوم سمود بھی تھی، لیکن شرک کی وجہ سے ان کا یہ ایمان قابل قبول نہیں تھا، ان کا ایمان ہی نہیں تھا، شرک کرنے والے تھے. تو انہوں نے قسم کھائی اللہ کی کہ وہ حملہ کریں گے اور رات کو حملہ کریں گے. اکثر جو ایسے منصوبے ہوتے ہیں وہ رات کے وقت کیے جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے رات کے وقت ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا گھیرا کیا تھا کفار نے کہ ہم مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ یہ قتل کریں گے. تو یہ رات کا ٹائم ہوتا ہے نا،
ज्यादातर शर की चीजें बाहर निकल आती हैं, इसीलिए रात के अंधेरे अंधेरे के वक्त से पनाह मांगी गई है। मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, सूरह फलक में आता है ना। तो ये कोई बहुत अच्छी चीज नहीं होती कि रात के वक्त इंसान खाम खा सड़कों पे फिरता रहे, खाम खा जागा रहे और आउटिंग्स पे निकल जाए और रात की एक्टिविटीज रखी जाए और दिन को सोया जाए, ये कोई अच्छी बात नहीं होती। याद रखिएगा कि शर फैलता है रात में। आप देखते हैं इसके अलावा भी चोर, डाकू, जहरीले जानवर, ये सब अंधेरों के वक्त की चीजें हैं। फिर सुम्मा फिर लनकूलन्ना ली वली मा शहिदना महली कल अहली, फिर हम अलबत्ता जरूर कह देंगे इस वारसों को या इसके सरपरस्तों को या इसके जो भी जो उनके वो थे कबीले वाले जो थे साले अलैहिस्सलाम के कबीले वाले जो उनके खानदान वाले खड़े हो जाएंगे और कहेंगे कि किसने कत्ल किया। उनके अंदर अभी ये चीज थी पिछले जमानों में कि वो अपने कबीले के बंदे को डिफेंड करते थे, चाहे वो कुछ भी कहता था उसके लिए खड़े हो जाते थे। तो जो ईमान नहीं भी लाए थे वो भी खड़े हो जाएंगे, मगर क्योंकि इनके खानदान से होंगे ना, तो हम फिर उनको कह देंगे। अब ये भी उन्होंने सोच लिया था कि उनको क्या कहना है, अब ये प्लॉटिंग करते हुए सब चीजें देख रहे हैं ना कि उसको क्या कहेंगे उसको क्या कहेंगे। मा शहीदना महली का अहली है, हम तो नहीं मौजूद थे हलाकत के वक्त उसके खानदान की, हमें तो पता भी नहीं, हमें क्या पता। अब कौन उसको मार के चला गया, कौन उनके घर वालों को मार के, हम कहां वहां पे थे, हमको देख रहे थे। वह इन्ना ला सादिकून, और बेशक हम अलबत्ता सच्चे हैं, चोरी और सीना जोरी, हम तो सच्चे हैं, हमारे पर खाम खा इल्जाम है, हमने क्या किया, हम तो थे भी नहीं वहां पे। यानी आप सारा ये मंसूबा बना रहे हैं बैठ के। लेकिन देखें इंसान मंसूबा बनाता है ना, वह मकर मकरन, उन्होंने चाल चली एक चाल, वह मकर ना मकरन, और हमने भी खुफिया तदबीर की एक तदबीर। एक तुम्हारी चालबाजी होती है, एक तुम्हारी तदबीर होती है और एक अल्लाह की तदबीर होती है, और चलता वही है जो अल्लाह ताला चाहता है। एक ऐसी प्लॉटिंग किसी और ने भी की थी, कुरान में उनका भी जिक्र है, यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने की थी ना प्लॉटिंग उनके कत्ल की। फिर हुआ क्या, उन्होंने एक चाल चली लेकिन अल्लाह की तदबीर जो थी ना वो ही कामयाब हुई। कोई किसी को मारने का मंसूबा बनाए, कत्ल का बना दे, किसी को नुकसान पहुंचाने का बना ले, कुछ भी नहीं होता जब तक कि अल्लाह का इज़्ज़त ना हो। लोग मंसूबे बनाते रहते हैं और अल्लाह ताला की अपनी तदबीर होती है जो चल रही होती है। अब वो जब बैठ के ये बातें कर रहे थे, कितनी एक वैसे अजीब सी बात लगती है कि वो कसमें खा खा के ये बात कर रहे हैं अल्लाह की नाम की, और ये नहीं सोच रहे कि वो जिस अल्लाह की कसम खा रहे हैं वो तो इस वक्त हमारी बातें सुन रहा है, वो तो देख रहा है। क्यों ये भूल जाते हैं हम, जिस वक्त हम मुंह से कोई बात निकालते हैं तो हम बिल्कुल भूल जाते हैं अल्लाह की कोई बात कह रहे होते हैं। अच्छा जैसे कि आप कई लोगों को सुनते हैं, वो कहते हैं जब हम कयामत में जाएंगे ना हम तो अल्लाह ताला को ये कह देंगे। मैं तो कह दूंगी अल्लाह मुझे तो पता ही नहीं था। आप ये बात भूल गए कि अल्लाह तो सुन रहा है कि आप क्या प्लानिंग कर रहे हैं यहाँ पे, कि मैं कह दूंगी। आप जो प्लॉटिंग कर रहे हैं यहाँ पे, तदबीरें कर रहे हैं कि मैंने वहां पे जाके क्या कहना है, ये भूल जाते हैं हम कि अल्लाह तो सुन रहा है ना। किसी ने कहा मैं इसीलिए नहीं कुरान की तरफ आती क्योंकि फिर अमल करना पड़ेगा और अमल हमसे होता नहीं है, तो मैं फिर जाके वहां पे कह दूंगी ना अल्लाह मुझे तो पता ही नहीं था, तो फिर तो मुझे कुछ कहेगा ही नहीं। अल्लाह अकबर, और हैरत है कि हमारा ईमान अल्लाह के ऊपर है और फिर भी हम ऐसी बात कर रहे हैं। हम ये सोच रहे हैं हम उसको ये जवाब दे देंगे जैसे कि हमने वहां जाके, अभी तो उसको नहीं ना पता, तो हमने वहां जाके देखो कैसा उसको ट्रिक कर लेना। अस्तग़फिरुल्लाह, कैसे ये सोच सकते हो, जिसके सामने तुमने कहना वो तो इस वक्त जानता है कि तुम किस नियत के साथ नहीं आ रहे इस कुरान की तरफ, तुम क्या बोल रहे हो इस वक्त, क्या वो नहीं जानता। अला यालमु मन खलक, अल्लाह अकबर। तो यही उनका भी हाल था, अल्लाह के नाम की कसमें खा खा के कह रहे हैं ये बात और ये सोच रहे हैं कि हम इसके अंदर कामयाब हो जाएंगे, और जैसे कि अल्लाह को तो पता ही नहीं चला।
उनका मकर था और अल्लाह ने मकर किया। ये असल में मकर के लफ्ज के साथ ही अल्लाह ताला ने अपने लिए भी मकर का कि जैसे उनने एक चीज की प्लानिंग की थी, अल्लाह ताला ने भी एक चीज की प्लानिंग की। वहुम ला यशऊरून, और उनको तो शऊर भी नहीं था, उनको पता ही नहीं है कि अल्लाह भी प्लानिंग कर रहा है। ये होती है कि जब अल्लाह की प्लानिंग होना और अल्लाह की प्लानिंग किसी के हक में हो जाए तो फिर तो चाहे दुनिया जोर लगा ले कोई उसको नुकसान नहीं दे सकता, सारी दुनिया मिलके भी नुकसान पहुंचाना चाहे। ये अकीदा भी ना, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है इस अकीदे को दिल में जमाने के लिए। इंसान अपने आप को बार बार रिमाइंड कराए कि पूरी दुनिया भी मिल जाएगी, मुझे कुछ नहीं कर सकती जब तक मेरा अल्लाह ना चाहे, और ये पूरी दुनिया मेरी सेफ्टी के लिए खड़ी हो जाए, मेरी प्रोटेक्शन के लिए खड़ी हो जाए, मुझे चारों तरफ से घेरे रखे, मेरे घर पे बॉडी गार्ड्स हो, सिक्योरिटी हो, सब कुछ भी हो, लेकिन अगर अल्लाह मुझे नुकसान देना चाहे तो ये सब मिलके भी मुझे प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, मुझे मेरी हिफाजत नहीं कर सकते, मुझे शर से नहीं बचा सकते। ये एक तो मोमिन का ईमान है, लेकिन पता नहीं ये क्यों बात हमें हमारे दिल में बैठती ही नहीं है। बोलने के लिए आसान है लेकिन जब प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं ये बात बड़ी मुश्किल है जहन के अंदर जमना। इसके लिए हम आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस करते रहेंगे, जब भी ऐसी कोई बात होगी तो हम यही कहेंगे ताकि हम अपने आप को रिमाइंड करा सकें। अब देख लें, उन्होंने इतनी पक्की प्लानिंग की और सारों ने मिलके की ताकि कोई भी किसी के ऊपर इल्जाम ना दे, और क्या सवाले अलैहिस्सलाम की, कौन सी कोई फौजियां थी खड़ी हुई, कौन से उनके कोई बॉडी गार्ड थे, कौन सी उनकी कोई सिक्योरिटी थी कि जो उन तक रीच करना ही बड़ा मुश्किल होगा। ये तो चुटकी बराबर का काम नहीं था उनके लिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी इसमें। ज्यादा से ज्यादा क्या आड़ होगी उनका कबीला, तो उसको भी हम कह देंगे हमें क्या पता, हम तो थे ही नहीं और हम बिल्कुल सच्चे। तो इसके अलावा तो कोई भी रुकावट नहीं थी, लेकिन हुआ क्या, अल्लाह ताला ने अल्लाह अकबर कैसे फरिश्तों को हिफाजत के लिए बिठा दिया साले अलैहिस्सलाम की, और ये लोग जब निकले हैं साले अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए रात के वक्त, तो एक चिटान लुढ़कती भी आई और इन सब सरदारों के सर फूट गए, सारे एक साथ मर गए। इन्होंने सोचा था ना कि हमने जैसे ऊंटनी को मार दिया तो अब इसी तरह उनका और हौसला बढ़ गया, उन्होंने कहा अब साले अलैहिस्सलाम को अब भी हम मार देंगे। तो ऊंटनी जब कत्ल किया था तो उस वक्त कौन सा हमारे पर कोई अजाब टूट गया, तो इनको भी कत्ल कर देते ताकि किस्सा ही खत्म हो ना। और एक जगह ये भी आता है कि वो तो गए और वो तो मर गए, उसके बाद जो दूसरे लोग थे वो उनको ये ही नहीं समझ आ रही थी कि ये हुआ क्या, कैसे ये मर गए, इनके साथ क्या बनी है। ये भी है कि वो जब इस इरादे से जा रहे थे तो फरिश्ते ने पत्थर से इन सब के दिमाग पाश पाश कर दिए, जिन दिमागों से वो ये बैठ के प्लॉटिंग कर रहे थे, मशवरे कर रहे थे। और जो दूसरे लोग थे उन्होंने जब देखा कि भाई ये तो इतने अरसे से गए हुए हैं, इतनी मतलब देर हो गई है अभी तक वापस नहीं आए, खबर लेने के लिए चल पड़े, तो उनके भी सबके सर फटे हुए और भेजे निकले हुए देखे कि सारे मुर्दा पड़े हैं। उन्होंने फिर सालेह अलैहिस्सलाम पे कत्ल के इल्जाम लगा दिया कि तुमने इनको कत्ल किया, और उनको मार डालने के लिए निकल पड़े। मैंने पहले तो इनको भेजा था ना, ये तो मरे हुए मिल गए, फिर उसके बाद खुद निकल पड़े, ये तो ऐसी कौम थी जो अपने नबी को मारने के लिए चल पड़ी थी। तो जब खुद मार डालने के लिए निकले तो सालेह अलैहिस्सलाम का जो खानदान कबीला था वो खड़ा हो गया और वो कहने लगे देखो इसने तुमसे कहा ना कि 3 दिन में अजाब आ जाएगा, तुम ये 3 दिन तो गुजरने दो, अगर ये सच्चा है तो इसके कत्ल से अल्लाह को और नाराज ना करो और ज्यादा सख्त अजाब आएगा तुम्हारे पर, और अगर ये झूठा है तो फिर 3 दिन के बाद तुम्हारे हाथ से बच के कहां जाएगा, फिर तुम जो मर्जी कर लेना। चुनाचे वो लोग चले गए, क्योंकि सालेह अलैहिस्सलाम ने
उनको कहा हुआ था ना कि अल्लाह की ऊँटनी को तुमने कत्ल किया, 3 दिन तक बस तुम मजे ले लो, 3 दिन तुम्हारा मोहलत है, इसके बाद अजाब आएगा। तो ये लोग ये सारी बातें सुन के कहने लगे, ये तो इतनी मुद्दत कह रहा है, हम तो आज ही इसका काम तमाम कर देते हैं, इसको बस फारिग करें। तो क्या उन्होंने किया कि जिस पत्थर से ऊंटनी निकली थी उसी पहाड़ी पे सालेह अलैहि सलाम की एक मस्जिद थी जहां पे वो नमाज पढ़ते थे, तो इन्होंने मशवरा किया कि जब वो नमाज को आए उसी वक्त रास्ते में हम उनका काम तमाम करें। जब पहाड़ी पर चढ़ने लगे तो देखा ऊपर से चट्टान लुढ़कती भी आ रही है, उससे बचने के लिए ये एक गार में चले गए कि हम जाके जल्दी से यहाँ पे पनाह ले लेते हैं, ये पत्थर ऊपर से जैसे होता है ना लैंडस्लाइड होती है, तो वो इतना बड़ा पत्थर आ रहा है तो हम तो मर जाएंगे, तो गार में छुप जाओ। अच्छा देखो जरा कि क्या हुआ कि गार में जाके छुपे तो वो चट्टान आके गार के अंदर ही ठहर गई। पता नहीं चलता कि ये अल्लाह की प्लानिंग है। उसका मुंह बिल्कुल बंद हो गया, अब वो लाख कोशिश करें वो नहीं खुला, और सब के सब अंदर ही हलाक हो गए, किसी को भी नहीं पता चला कि कहां गए। अल्लाह अकबर। तो इनको यहां पे ये अजाब हुआ, कैसे तड़प तड़प के मरे होंगे अंदर, ओके खोलने की कोशिश की होगी, लेकिन ये है अल्लाह की प्लानिंग। जब अल्लाह की प्लानिंग होती है ना, यकीन करें, यानी ये अपनी आंखों देखा, कभी हो सकता है आपने भी देखा, लेकिन कई दफा मेरे तो मुशाहदे में आया कि जब अल्लाह की प्लानिंग होती लोगों की उल्टी भी सीधी पड़ जाती, और जब अल्लाह ताला खिलाफ होता तो सीधियां भी करती है तो उल्टी पड़ने लगती। फिर इंसानों समझ आ जाता है कि देखो अल्लाह किसके साथ है, और जिसकी अल्लाह मदद करे वो कोई उसके अंदर गुण नहीं है, कोई उसके अंदर ऐसी चीज नहीं है, वो उल्टी भी करता तो सीधी चल रही है। फंदुर कैफ काना आकिबतु मकरिहिम, बस देखो किस तरह अंजाम हुआ उनकी चाल का। उन्होंने चाल चली थी, देखा कैसे हुआ, अन्ना दमरनाहुम व कौमहुम अजमाइन, हमने तबाह कर दिया उनकी कौम को, उनको भी और उनकी कौम को भी, सबके सबको, इनको ये जो सारे तिसातुराह थे उनको भी कर दिया, ये जो निकले थे, और कौम को भी कर दिया। क्या पता चलता इससे, देखो याद रखें अल्लाह का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। जब कोई नसीहत करने के लिए आता है ना, अल्लाह की बात की नसीहत करता है, तो वो उसकी बात नहीं होती, वो अल्लाह की बात होती है, लेकिन हम उसके पीछे पड़ जाते हैं, इसको तो रास्ते से हटाओ, ये रास्ते से हटेगा तो जैसे हमें खुली आजादी मिल जाएगी, फिर हम जो मर्जी करेंगे, ये आगे हमें नसीहतें करता है, रंग में भंग डालता है, हमारे मजे खराब करता है, इसकी नसीहतें ही हर वक्त चलती रहती हैं। तो हम उन लोगों के पीछे पड़ जाते हैं उल्टा, जो अल्लाह की कोई बात बता के नसीहत करना चाहते हैं। तो कभी ऐसे लोगों की मुखालफत ना करें, हो सकता है सुभान अल्लाह अल्लाह की तरफ से वो लोग ही हों जो हमारे लिए अल्लाह का पैगाम लेकर आए हों कि हम बाज आ जाएं, वो लोग हमारी हिदायत का जरिया बन जाएं। तो उनकी मुखालफत करना अल्लाह की मुखालफत करना है, इसीलिए इंतकाम भी फिर अल्लाह ताला खुद लेता है, इंसानों के हाथों में नहीं कहीं पे भी दिया कि आप फौजें लेके चढ़े, आप ऐसा करें, आप ये नहीं, अल्लाह ताला ने खुद इंतकाम लिया। अल्लाह अकबर। अगर आज के वक्त में भी देखा जाए, अक्सर ये होता है कि कोई अगर हमारे किसी गुनाह की निशानदेही करता है कि ये भी ये आप गलत कर रही हैं, ऐसा ना करें, तो हमें बहुत गुस्सा आता है, हम बुरा मान जाते हैं, क्योंकि हमारा अपना चोर पकड़ा जाता है ना, गिल्ट तो अपने अंदर होती है, और फौरन फिर हम क्या आगे से कहने लगते हैं, ये तो खुद ऐसी है, ये तो ये है, इसका तो हमें पता है, ये तो ये करती थी, ये तो वो करती थी। लेकिन ये पढ़ना बड़ा आसान हो जाता है, जिस कौम साले ये करती थी, उन्होंने ऐसे किया, हम भी मजे ले लेके पढ़ रहे हैं। जब हमें हमें सोचे कोई कि आप में ये गलत चीज है, ये ना करें, इसे बाज आ जाए, ये अल्लाह की नाराजगी का काम है, तो तब हम कोई सुनते हैं बात। उन्होंने तो प्लॉटिंग की नबी के खिलाफ, आप हमारा क्या होता है, जो की बात कर रहा होता है, चलो कत्ल की तो नहीं, लेकिन जो नसीहत की बात कर रहा होता है उसको कैसे अब हम अपनी मजलिस से हटाएं, आइंदा से हमने इनको बुलाना ही नहीं है, कोई जरूरत नहीं इनको अपनी दावतों में बुलाने की, कोई जरूरत नहीं इनको अपने फंक्शंस पे बुलाने की,
ये तो सारा मजा ही खराब करते हैं जी। ये चीज होती है कि जब कोई कुरान और हदीस से या कोई तलकीन करता है तो उसके खिलाफ ऐसे नहीं खड़े हो जाना, बल्कि खुद को सोचे कि मैं अपनी इस्लाह कैसे करूं, उनको हटा देने से रास्ते से, उनको अपनी मजलिसों में ना बुलाने से कोई वो गुनाह खत्म थोड़ी हो जाएगा, गुनाह तो वहीं का वहीं रहेगा। उनसे मिलना जुलना छोड़ देने से क्या फर्क पड़ेगा? उल्टा हम कहना शुरू करते हैं और छोड़ो अब तो हम नहीं इस दर्स में जाएंगे, हमने नहीं अब इनकी बात सुना करनी, ये तो खुद ऐसे हैं, ये तो हैं, और एक लोगों का जत्था बना के उनके अंदर उसकी मुखालफत शुरू कर देंगे, उसके खिलाफ प्रोपोगंडा शुरू कर देंगे सिर्फ इसलिए कि उसने उस चीज की निशानदेही की जो आप करते थे। मिसाल के तौर पे कोई हराम काम करता है और किसी ने उसमें उसको नसीहत कर दी, इसी दर्स में उसके ऊपर बात कर दी, कोई बेपर्द फिरता है किसी ने उसके ऊपर बात कर दी तो लोगों को बहुत गुस्सा चढ़ता है। तो ये हमें देखना चाहिए हमारा रवैया क्या होता है जब हमें नसीहत की जाती है। आपने इन कौमों के रवैये तो देख लिए हैं ना, ये क्या करती थी जब उनको अल्लाह का कोई नुमाइंदा जो कि उस वक्त का नबी होता था वो बताता था। अब तो कोई नबुवत नहीं है, अब तो आम लोग ही होंगे जो कोई अल्लाह की बात बताएगा, जो कोई ये हक बात सामने रखेगा, फिर हम क्या करते हैं? जो हम उसके साथ करते वही अगर नबी भी होते तो उनके साथ भी यही करना था। और असल बात ये कि वो गुनाह हम छोड़ना नहीं चाहते और नहीं चाहते कि कोई उनको पिन पॉइंट करे, बस हम ऐसे ही करते रहें जो हम कर रहे हैं। तो जब ऐसे कोई करे तो उस वक्त इंसान अपने अंदर झांके, मेरे अंदर ये बुराई है, उसके ऊपर अल्लाह से तौबा करें, दुआ करें, अल्लाह मुझे इससे बचा ले। जो नसीहत करने वाला होता है वो कोई वो तो बल्कि उसका खैर ख्वाह होता है, वो तो ऐसे ही है कि मसीहा है, जैसे डॉक्टर की बीमारी को डायग्नोज करके बता दे तो वो डॉक्टर को मारने चल पड़े, इस डॉक्टर को रास्ते से हटाओ क्योंकि इसने हमें ये बुरी बात बताई है। तो उसने तो बीमारी डायग्नोज की है ना, इसी तरह गुनाह भी बीमारियां हैं। कोई किसी की गुनाह की निशानदेही करके उसको बताए तो कभी भी बुरा ना माने। तो देखें फरमाया फतेह का बयूतुम खावियतन बिमा ज़लमू, ये हैं इनके घर तबाह शुदा। किस वजह से तबाह हुए, किस वजह से तबाह हुए? हमारे तो यहाँ पे अगर कोई मीडिया वाले चले जाते तो उन्होंने कहना था ये तो तबाह हो गए क्योंकि ऐसे हो गया, वो ये जलजला ऐसे आ गया, फलां ऐसी चीज हो गई। उनको तो चिंगाड़ की से अल्लाह ने हलाक किया था और इन्होंने कुछ ना कुछ बना लेनी थी चीजें। लेकिन अल्लाह ताला क्या वजह बताते हैं, क्या वजह है उनकी इस तरह की हलाकत की? उन्होंने जो जुल्म किया, सबसे बड़ा जुल्म तो शिर्क ही है ना, और उसके बाद के भी उनके जो करतूत थे। तो आज देखिए उनकी इमारतें तो खड़ी नहीं है। इन्ना फी ज़ालिकल आयत लिक़ौमिन यअलमून, इसमें निशानी है उस कौम के लिए जो इल्म रखती हो कि जाएं जाके विजिट करें वहां पे, देखें कि ये कितनी आलीशान इन्होंने तामीरात की नहीं है, लेकिन इनके बनाने वालों को तो जिंदगी की मोहलत भी नहीं मिली, जीने की मोहलत तक नहीं मिली, वक्त से पहले ही वो चले गए। जो एक मोहलत ना एक कौम की कि उस वक्त तक वो जाहिर उन्होंने हो सकता था आज तक तो वो जाहिर कौम नहीं रहती, उनकी नस्लें नहीं रहती, लेकिन कम से कम उनके टाइम में तो उनको मौका मिलता जीने का, उनको तो मिला ही नहीं। इमारतें रह गई, मकीन चले गए। इबरत की ये चीजें हैं, इनसे सबक लो। ये कौम में ही आलमून, वो लफसियत भी वही लेंगे ना जो इल्म रखते होंगे, निशानी भी वही, इबरत की मिसाल और इससे सबक वही लोग ले सकते हैं। ले कौमी यालमून यानी हर एक नहीं ले सकता, इल्म वाले। इल्म कितनी बड़ी चीज है ना, इल्म की वजह से इंसान किसी वाके को देखकर उसमें से वो चीज ले सकता है अपने लिए जो कि उसके लिए लेसन हो। बाकी लोग भी सुनेंगे बातें, लेकिन जैसे अभी हमने बात की कि वो जाएंगे देखेंगे पिकनिक मनाएंगे फिर वापस आ जाएंगे,
आपके यहाँ मोहनजोदड़ो, हड़प्पा वगैरह इनके अंदर क्या करते हैं लोग, यही करते हैं, जाकर पिकनिक होती है, ट्रिप जा रहे हैं स्कूलों कॉलेजों के, वहां पे जाके खाते पीते हैं और वापस आ जाते हैं। हो सकता है कोई आप में से कभी गया भी हो, या आपने वहां पे कभी ऐसी बातें सुनी। ये कैसी इबरत की निशानियां लोगों, इनसे इबरत लो। लोगों देखो, ये भी कोई लोग थे जो इस दुनिया में रहते थे और उन्होंने कितनी तरक्कियां की थी, लेकिन इनके आमाल वो थे कि अल्लाह ताला ने फिर इनको तबाह हो बर्बाद कर दिया, और इनके खंडरात को इसलिए खड़े रखा, इनके घरों इनकी इमारतों को इसलिए खड़ा रखा ताकि तुम देख के जान लो कि देखो इनके पास कितना माल, दौलत, सलाहियतें, इल्म, कितनी चीजें थी इनके पास। यानी ये जो इसका जो उसकी टेक्निक्स थी चीजों को बनाने की, वो सब थी, उसका नॉलेज था, लेकिन कुछ भी काम ना आया। आज कहाँ है ये लोग? ये इबरत की निशानी है, लेकिन इबरतें वही लेते हैं जो इल्म वाले होते हैं। इल्म लेना चाहिए, फिर जाहिल तो फिर कोई सबक नहीं लेता। और यहां पे कौन सा इल्म मुराद है? कोई मैथ और साइंस का नहीं, कुरान का इल्म। कुरान का इल्म जिसके पास होगा ना, वो फिर इबरत लेगा। आप खुद ही अपने आप को देख लें, जब आपने कुरान नहीं पढ़ा था उस वक्त आपकी नजर में और आज आपकी नजर में कितना फर्क है। आज अगर उन्हीं जगहों पे आप जाएंगे तो कुछ और तरह से देखेंगे। इससे पहले, कुरान को सीखने से पहले, हो सकता है आप कभी गए हों तो तब किस नजर से देखा था। तो कुरान इंसान को वो इल्म देता है कि फिर वो हर चीज से नसीहत लेने लगता है, हर वाक्य से नसीहत लेता है, अपने हालात में रहनुमाई उसको मिलती है। अंजैन अल्लदीन आमनु व कानू यत्तकून, हमने निजात दी उन लोगों को जो ईमान लाए और जो तकवा वाले थे। इसकी वजह से अल्लाह ताला की तरफ से हिफाजत होती है, निजात ईमान वालों को ही मिली है, हर वाक्य में आप देख लें। तो अगर हम चाहते हैं ना कि अल्लाह की मदद हमें मिले, तो फिर ईमान और तकवा ये दो चीजें हैं जिनकी वजह से अल्लाह ताला की मदद होती है। और फिर जो अल्लाह का हो जाता है, फिर अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाता, फिर इसीलिए उनको निजात मिल गई ना। इसके बाद वाक्य आता है लूत अलैहिस्सलाम का। वह लूतन और लूत अलैहिस्सलाम को इज काल अली कौमी ही, जब उसने कहा अपनी कौम से, अतातून अल फाहिशा व अंतुम तुबसिरून, तुम आते हो फहाशी की तरफ, बदकारी की तरफ, हालांकि तुम देखते हो। अब ये कौम, जैसे हमें पता है होमोसेक्सुअलिटी की एक कभी अमल में, बेहयाई के अमल में मुलविस थी, तो वो फरमाते हैं कि क्या तुम बेहयाई की तरफ आते हो जबकि तुम देखते हो। देखते हो का मतलब क्या? यानी एक माना, इसके दो माने, एक माना ये कि खुल्लम खुल्ला अलल ऐलान करते थे, उनको कोई शर्म नहीं थी कि हम कोई छुप के ये काम हो या ये काम बड़ा बुरा है, कैसे लोग, नहीं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था, खुल्लम खुल्ला। एक गुना की शर्म होती है ना, वो शर्म जरूर रहनी चाहिए कि इंसान ये ना कहे, नहीं जी तो हम जो करते हैं ना, हम तो धड़ल्ले से करते हैं, हम सबके सामने करते हैं, हम कोई डबल फेस नहीं है कि हम छुप के करें। इसका हमारी हया भी चली गई। पहले तुम गुना करते हो, फिर उसके बाद हया भी तुमने खो दी है, ये चीज कह के कि हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक शर्म होती है कि ये शर्म तभी इंसान करता है ना जब वो सोचता है कि ये चीज बुरी है। जब वो खुलम खुला करने लगता है तो इसका मतलब अब उसकी बुराई भी उसकी जहन से निकल गई है, अब उसको ये चीज बुरी भी नहीं लगती है, फिर इसलाह से तो और भी ज्यादा दूर हो गया ना। तो वो अंतुम तुब सिरून, और तुम खुलम खुला करते हो। नंबर टू बात ये कि जैसे हम कहते हैं ना, तुम देखते भालते ये चीज कर रहे हो, तुम्हें पता है कि ये चीज गलत है फिर भी कर रहे हो, यानी तुम समझदार हो, अच्छे भले तुम देखते हो, देखे भले तुम्हारे, तुम जानते बूझते तुम कर रहे हो। यानी ये नहीं था कि उनको पता नहीं था, पता था उनको कि ये चीज गलत है, सही नहीं है, ये सब कुछ जानते थे, कोई इतने मासूम नहीं थे, लेकिन बस फिर करते थे फिर भी। दिल को तो पता ही, फितरत के अंदर एक डाली हुई है कि नहीं ये चीज गलत है, ये अननेचुरल है।
आज भी जो लोग ऐसी बातें करते हैं वो सोचते हैं कि नहीं पता नहीं ये नेचुरल अल्लाह ने ऐसे ही इनको पैदा किया हुआ या ये, लेकिन इंसान का अंदर बताता है कि ऐसा नहीं है। अइन्नकुम लतअतून अर्रिजाल, क्या तुम आते हो मर्दों के पास शहवतन शहवत के लिए, मिन दूनि निसा औरतों को छोड़ के, ये तो बिल्कुल अननेचुरल काम है ना, फितरत के खिलाफ काम। तो क्या तुम मर्दों को छोड़ के औरतों को छोड़ के मर्दों के पास आते हो, बल अंतुम कौमुन तजहलून, बल्कि तुम एक कौम हो तुम जहालत बरतते हो। ये भी जिहालत की बात है, ये जिहालत का काम है। इंसान किसी ऐसी बुराई में जब पड़ जाता है जो कि खुल्लम खुल्ला बुराई है, खुल्लम खुल्ला इसको हराम करार दिया गया, खुल्लम खुल्ला उसे रोका गया, तब भी जब वो करता है ना तो ये जिहालत होती है। चाहे वो अपने आप को कितना ही बड़ा पढ़ा लिखा आलिम फाजिल समझे, लेकिन वो जाहिल है अल्लाह की नजर। ठीक है, लेकिन अब ये मतलब नहीं है कि अब हम लोगों को जा जा के कहने शुरू हैं आप भी जाहिल हैं, आप भी जाहिल हैं क्योंकि आप ये काम कर रहे हैं। ये हिकमत के साथ चलना, और अल्लाह की नजर में वो लोग जाहिल ही हैं। फमा काना जवाबा कौमी ही, तो नहीं था जवाब उसकी कौम का, मगर क्या था, अन कालू अखरीजू, मगर उन्होंने कहा निकाल दो, किसको, आला लूतिन मिन करियतिकुम, आले लूत को, लूत अलैहिस्सलाम उनकी बुरी विद फैमिली, इनको निकाल दो करियतिकुम अपनी बस्ती से, क्यों निकाल दो, वजह क्या है, इन्नहुम उनासु यतहरून, ये लोग बड़े पाकबाज बनते हैं, बड़े पाक हैं ये, इनको हमारे ये एक तंज है ना, इनको हमारे ये काम गंदे लगते हैं, ये खुद बड़े कोई पाक है, तो इतने ही पाक है तो जाए फिर। अल्लाह अकबर, आप सोच सकते हैं कि एक ही साइकी है हजारों साल पहले के इंसान की और आज की, आज भी कोई गंदी बातें कर रहा हो, फोहश मजलिसें हो, बेशर्मी की चीजें चल रही हो किसी मजलिस के अंदर, और आप जाके कहें ये देखें ये बंद करें ये सही नहीं है, ये क्या इसकी किन चीजों में अपड़े, कहते चलो चलो तुम बड़े पाक बनते हो जाओ यहां से निकलो, फिर तुम चलते बनो यहां से चलो, आज भी कहते हैं ना, क्या फर्क रह गया, आज भी लोग कहते हैं ये बड़े पाक बनते, अपने आप को बहुत पाक समझते हैं, ठीक है भाई हम ही गुनाहगार होंगे हम ही गलत है आप जाएं फिर यहां से, यानी आप ही निकलें यहां से, है ना, उल्टा उन्हीं को कहते हैं आपको इतना ही बुरा लगता है ना जाएं यहां से फिर, यानी हमने तो नहीं ये छोड़ना, बजाय इसके कि शर्मिंदा हूं, बजाय इसके कि ये दिल के अंदर ख्याल आए कि वाकई हम कितना गलत कर रहे हैं, एक मतलब हया महसूस हो कि देखो इसने आगे से हमें ये कहा है तो कितनी शर्म की बात है ना, उल्टा वो कह रहे हैं कि तुम बड़े नेक बनते हो ना, तुमसे नहीं ना बर्दाश्त होता, तो जाओ फिर निकालो इसको यहां से चलो भाई। और आज भी ऐसा है, लोग कहते हैं इन धमकियां देने शुरू हो जाते हैं, अगर आपको हमारे ये काम नहीं समझ आ रहे और आपको बोलने की फिर जरूरत नहीं है, और अगर आपने बोला ना तो फिर अपनी खैर मनाएं जरा, हम आपको बताते हैं आप जितने पाक है ना, फिर हम देखते हैं, फिर आप देखना फिर हम आपके साथ क्या करते हैं। उन्होंने हक की आवाज को दबाने की कोशिश की तो फायदा क्या हुआ, हाँ क्या फायदा हुआ मुझे बताएं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर कोई बता रहा है तो उससे, और आप सोचते हैं कि इसकी आवाज दबा के हमारा ये गुनाह छुप जाएगा या इस गुनाह की खुली छुट्टी मिल जाएगी, या पता नहीं नाउजुबिल्ला अल्लाह को भी नहीं पता चलना, ऐसा नहीं होता। हमने अब इसको बुलाना नहीं है क्योंकि अब ये आएगा तो हमें कुछ कहेगा, ये देखेगा तो इससे छुप जाओ इससे छुपा लो, ओके ये तो ये अगर देख लेगा ना तो सही नहीं है, क्योंकि पता होता है ना हम गलत कर रहे हैं, उसको उससे छुपाने से क्या फर्क पड़ा, असल तो अल्लाह का हुक्म है ना जो तोड़ रहे हो, तो उससे छुपो जाओ फिर कहीं जाके छुप जाओ और छुप के बुराई करो, कोई जमीन ऐसी है जहां पे अल्लाह का हुक्म ना चलता हो, जहां पे वो कादरे मुतलिक ना हो, जाओ फिर कहीं ऐसी जगह जाके करो जहां पे वो खुदा नहीं है।
इस बंदे से डरने या उससे कहने की कि ये ना हो, ये पता नहीं हमें कहता है, ये हमें मना करता है, और उसको बस हटा देंगे तो हमारा काम सही हो जाएगा और फिर हम आराम से मजे से करेंगे। वही तो, आज तो वक्ती तौर पे इंसान मजा कर ही लेता है, गुनाह में बड़ा मजा आता है उस वक्त करने में, बहुत मजा आता है, बड़ा हमने एंजॉय किया जी, मजा ही बड़ा आया, इतना फन था, तुमने तो मिस कर दिया। हाँ, उस वक्त तो वाकई बड़ा मजा आता है, लेकिन अल्लाह अकबर, इंसान ये क्यों नहीं सोचता कि कल को इस गुनाह का मुझे कहाँ कहाँ खमियाजा भुगतना पड़ेगा, कब्र में मेरे पास कौन आएगा, ये इंजॉयमेंट मुझे वहां पे भुगतनी पड़ेगी, इसकी कीमत उधर अदा करनी पड़ेगी जहां पे कोई नहीं होगा, आखरत में अदा करनी पड़ेगी हशर के मैदान में, जहां पे कोई मेरा पुरसाने हाल नहीं होना। ये जिनमें जो बड़े एडमायर करते ना, बड़ा अच्छा जी आपको तो आपने इतना मजा कराया ना कल, वो ही कल को दुश्मन हो जाएंगे, तुमने क्यों हमें ऐसी मजलिस में बुलाया, तुमने क्यों हमने, इसी तरह आप देखिए, इवन कई दफा ऐसे होता है कि जो दोस्त आपस के अंदर होते हैं, वो जब बैठते हैं और वो बेहयाइयां और उनके अंदर बातें करते हैं, तो कहा क्या जाता है, दोस्तों में तो ये चलता है ना भाई, दोस्ती है तो फिर यानी दूसरों में नहीं चल सकता, लेकिन दोस्तों में ये सारी चीजें जायज हो जाती है। कैसे जायज हो जाती है? जो गंदगी है वो तो गंदगी रहेगी ना, ये तो नहीं मतलब कि दोस्तों की खातिर आप गंदगी को गलाजत को हाथ में उठा लेंगे, उनको नहीं ना दोस्त ही है ना मेरे, तो गंदगी दोस्तों की वजह से, यारों की वजह से, या किसी मजलिसों की वजह से, या आपके मियां बीवी होने की वजह से, जो गंदगी है वो तो गंदगी ही रहनी है, वो भलाई नहीं बन जानी। नहीं जी, हम तो मियां बीवी है ना, तो कोई बात नहीं, फिर उसके बाद हम जैसे तैसे भी जो भी कर रहे हैं या जो भी देख रहे हैं या जो भी सुन रहे हैं वो सब जायज हो गया, क्योंकि हम तो मियां बीवी हैं। अल्लाह अकबर, आज तो वो वक्त है कि गंदगी भी किसी को नहीं समझ आती कि ये गंदगी है, बेहयाई भी समझ नहीं आती कि ये बेहयाई है, वो भी ऐसे लगती है कि ये भी पाकीजगी है ना, आप क्यों इतने परेशान हो जाते, उल्टा वो आदमी पागल लगने लगता और वो बेचारा सोचता है पता नहीं मैं ही गलत हूं, जो कोई बात कह दे किसी को कि नहीं भाई ये सही नहीं है, वो उल्टा उसके ऊपर मसला डाल लेते हैं। कितने हम गिर चुके हैं। तो जो दीन है ना, इसको हम आज रीडिफाइन नहीं कर सकते कि भाई हम आज बताएंगे कि गंदगी क्या होती है, क्योंकि आज के जो जमाने के अंदर फहाशी जो है वो थोड़ी है, वो वाली आप वो और उसी जमाने में रह रहे हैं, आज तो ये चीजें कॉमन है, आज तो कैसे इनसे पीछे छुड़ाया जा सकता है, तो यानी फहाशी बेहयाई हमारे घरों तक आ गई, हमारी मजलिसों तक आ गई, हमारे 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 अपनी फैमिलीज के अंदर आ गई, फिर भी हमें कुछ वो बेहयाई लगती ही नहीं, नॉर्म ही लगते हैं, इसीलिए आज ये हाल हो कि मुसलमानों के अपने ही घरों के अंदर ये अमल भी आ गया जो कौमे लूत का था, और मुसलमानों के घरों के अंदर जी जिना की खबरें आने लगी, जिनके दीन में इतनी बड़ी सजा है जिना की, बेहयाई के काम वो होने लगे कि जो हम तो सोच ही नहीं सकते ना कि इस्लाम के अंदर ये चीज कभी भी जायज हो सकती है, लेकिन आज वो सब इसलिए कॉमन है क्योंकि कोई उनको बुराई नहीं समझता, तो वो कहने लगे ये तो बड़े पाक है, इनको निकालो बस्ती से, अंजैना हो अहला हो इल्ला मराता हो, तो निजात भी हमने उसको और उसके घर वालों को, वो पता है ना यहाँ पे तो ईमान वाले कोई और थे ही नहीं, उसको और उसके घर वालों को इल्ला मराता हो सिवाय उसकी बीवी के, कदर ना हा मिनल गाबिरीन, वो मुकद्दर कर दिया हमने उसके लिए पीछे रहने वालों में से, तो ये अब हमें बात पता चली कि निजात सिर्फ उनको मिली थी जो उनके ऊपर ईमान लाई थी, और वो उनकी बेटियां थी, ठीक है, और बाकी उनकी बीवी उसी कौम से थी और उसने अपने कौम को ही सपोर्ट किया था, उन्हीं की हमदर्द थी, इसलिए वो भी उन्हीं के साथ उसको सजा मिली, उसी अंजाम को पहुंची जिस पे कौम पहुंची थी। यहां पे हम जरा देख लें इस बात को कि किसी की भी सपोर्ट करना, सपोर्ट सपोर्ट
इतनी सोच समझ के होनी चाहिए। ये नहीं कि हर गंद बला की हम सपोर्टर बन के खड़े हो जाए, हर फहाशी के हम बैनर लेके खड़े हो जाएंगे। नहीं, कोई बात नहीं, ये ठीक ही कर रहे हैं। जब आप ये कह देते ना, हम ये ठीक ही कर रहे हैं, आप क्यों इनको गलत कह रहे हैं, तो आप ये सोचा करें कि जो मेरी ये बात है ना, चाहे मैंने वो काम नहीं किया, मुझे एक पता चलता है कि एक जगह पे ऐसा कुछ हुआ है काम, जो भी फहाशी का, कोई भी बेहयाई का, मुझे कोई पिन पॉइंट करने की नहीं जरूरत है, जो भी बेहयाई के काम है मुझे पता चलता है वहां पे हुआ। मैं कहती हूँ इसे क्या फर्क पड़ता, अपने घर बैठे ही ना उस मजलिस में गए, ना कुछ है, ना हमने किया, ना उसमें शामिल हुए, लेकिन मुझे बुरा नहीं लगता। मैं कहती हूँ जो देखो ना, उन्होंने किया, आज के वक्त में तो ऐसा होता ही है। ये जो कलेमात बोलने हैं ना, ये सपोर्ट ही है, ये उनका साथ देना है। और वो इंसान जो बुराई को सपोर्ट करे, वो भी ऐसे ही है जैसे कोई बुराई करने वाला है, चाहे वो कितने ही फासले पे बैठा हो, चाहे वो उसमें शामिल था या नहीं। और बाज लोग उसमें खुद तो नहीं, बुराई की बातें तो नहीं कर रहे होते, सुन रहे होते हैं, हंस रहे होते हैं, देख के एंजॉय कर रहे होते हैं। ये भी उनका एक साथ देना ही है, सपोर्ट करना ही है। यहां पे चेक कर लें कि जो बुराई को कंडेम, चलो नहीं करता, लेकिन बुराई को बुराई नहीं समझता, और बुरा करने वालों को किसी तरह से भी सपोर्ट करता है, तो उसका अंजाम जरा चेक कर लें। बस औरतें काम ही ये सोचती हैं कि राइट है या रॉन्ग है, बस उनको ये होता है कि किसने कहा है, किसने बात की। अच्छा, अगर हमारे अपनों ने की है फिर वो ठीक है, और अगर मतलब किसी और ने किया फिर कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर जो भी है। लेकिन जब मेरे अपने बच्चे ने किया, या मेरे घर में किसी ने किया, या मेरे खानदान में किसी ने किया, तो इस औरत का भी तो यही प्रॉब्लम था, इसकी कौम ने किया था, इसलिए उसको वो बुरी नहीं चीज लगती थी, क्योंकि मेरी कौम है, मेरा कबीला है, मेरे लोग हैं। हम क्या करते हैं जब हम किसी चीज को देखते हैं, तो फिर क्या ये देखते हैं कि हक क्या और बातिल क्या, या बस ये देखते हैं कि किसने किया है। यूं ही पता चलेगा ना, हमारी कोई जात बरादरी वालों ने कर लिया, हमारे कोई लोगों ने कर दिया, फौरन उनकी हाँ में हाँ मिलाएंगे और कहेंगे नहीं नहीं नहीं, उनको एक्सक्यूजेस देना शुरू हो जाएंगे। नहीं, जो बातिल है वो बातिल है, जो बेहयाई है वो बेहयाई है, वो चाहे मेरे अपने ने किया हो या गैर ने किया हो। तो हम क्या देखते हैं जब हम ऐसी कोई चीज सुनते हैं, जब हमारे सामने ऐसी कोई बात आती है, तो हम हमारा क्या रवैया होता है, हमारे क्या कमेंट्स होते हैं। वो कमेंट्स भी नोट होते हैं, इसलिए बैठे बैठे बेशर्मी की चीजों के ऊपर अपने कमेंट्स ऐसे ही ना दे दिया करें, सोच समझ लिया करें कि मैं क्या बोल रही हूं। वाम तरना अलैहिम मतरा, हमने बरसाई उन पर एक बारिश, एक मतर, फसा मतरुल मुंतरीन, तो बहुत बुरी थी बारिश डराए जाने वालों की। वो डराए गए थे ना, और उनके ऊपर अल्लाह ताला ने वो बारिश की जो पानी की बारिश नहीं थी, जो पत्थरों की बारिश थी, पकी हुई मट्टी के पत्थर जो निशान ज़दा थे, ऐसे थे जैसे कि हर पत्थर के ऊपर नाम लिखा हुआ है कि इसके ऊपर जाके लगे। जो वो पत्थर उसके सर पे लगता था, सर फाड़ देता था, जिस्म पे लगता था, जिस्म चीर के निकल जाता था, ऐसे वो बुलेट्स की तरह थे पत्थर जिनकी बारिश हो रही थी आसमान से। इमेजिन कर सकते हैं आप कि एक आसमान से पानी गिरता है, ओले गिर पड़े तो कई अमवात भी हो जाती हैं कुछ ऐसे, लेकिन पत्थर बाकायदा रॉक्स गिर रहे हो आसमान से, तो क्या हाल हो लोगों का, और उनकी स्पीड क्या होगी। फिर इतनी स्पीड से आ रहे थे कि सर फाड़ देते थे, और ये तो आपको पता ही है कि इनके ऊपर कोई एक अजाब थोड़ा ही आया था, इनके तो पहले बस्ती को उठा के उल्टा गया था। इतना अल्लाह का गुस्सा है इनके ऊपर, इतना ज्यादा गजब है। और फिर भी अगर कोई मुसलमान ये उठ के कहने लगे कि ये अमल कुछ नहीं है, इसमें कोई खराबी नहीं है, इसमें कोई बुराई नहीं है, वो तो बिचारे हैं जो ये, भाई इंसान से तो कोई किसी को नफरत नहीं है, लेकिन ये अमल तो कभी है, ये तो मत करो कि ये नेचुरल है, ये वो इसके साथ बॉर्न हुए, इनका क्या कसूर है। अगर किसी ने इसके साथ ही जन्म लेना होता, ये फितरत में होता ना, तो अल्लाह ताला कभी इसके ऊपर सजा ना देते, कभी ना सजा होती, क्योंकि एक नेचुरल चीज होती है, अल्लाह ने एक नेचुरल जरूरत रखी होती, किसी की औरत जरूरत होती, किसी की मर्द होता,
लेकिन ये कौम के ऊपर ये इतनी बड़ी निशानी है, इसलिए कि ये चीज आज के वक्त में बहुत एक्सेप्टेबल हो रही है। इसलिए हमें ये बात जाननी चाहिए कि ये चीज अल्लाह ने कुरान में इसका किस्सा बयान फरमा के हमें बता दिया कि ये मुझे कितनी नापसंद है, कितनी काबिल नफरत है ये चीज अल्लाह के यहाँ। कभी भी इसको सपोर्ट नहीं करना। कुल अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है। ए नबी आप कह दे, वसलामुन अला इबादिल्लदीन अस्तफा, और सलाम हो उन बंदों पे जिनको उसने चुन लिया। अल्लाह का शुक्र उसके इनामात पे, उसने जो हिदायत दी उसके ऊपर, और जो अंबिया के दुश्मन थे उनको हलाक किया, इन सब के ऊपर फरमाया आप शुक्र अदा करें। और जो अल्लाह ताला ने इन कौमों के हालात आपको सुना दिए हैं ताकि आप इससे इबरत लें, इस पे भी शुक्र अदा करें कि हमें पता चल गया। और अल्लाह ताला ने जो उम्मत मोहम्मद को ऐसे तमाम अजाबों से महफूज रखने का वादा फरमाया, इस पे भी शुक्र अदा करें। नहीं, बहुत सारी शुक्र की चीजें इसमें आ जाती हैं। क्यों यहाँ पे कहा गया अल्हम्दुलिल्लाह कहें? अल्हम्दुलिल्लाह के अल्लाह ने बंदों की रहनुमाई फरमा दी ये सब हमें बता के। और सलाम हो उनके ऊपर जो अल्लाह के चुने हुए हैं। इब्ने अब्बास का कौल है कि ये आयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब के बारे में नाजिल हुई जिनको अल्लाह ने चुन लिया था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अस्हाब अल्लाह ने दिए थे ना, बहुत प्यारे अस्हाब दिए। और सुफियान सॉरी फरमाते हैं कि अस्हाब अंबिया के लिए नाजिल हुए, जो भी अंबिया के अस्हाब थे। और नबियों को भी अल्लाह ही चुनता है। तो इसलिए हम देखें अंबिया के साथ हम अलैहिम सलाम लगाते हैं तमाम अंबिया के लिए, या अलैहि सलाम सिंगुलर है, सलामती की दुआ उनके लिए, उनके ऊपर सलामती हो, अल्लाह ने सलाम भेजा है इनके ऊपर। और अपने नबी से फरमाया कि अल्लाह के उन बंदों के ऊपर सलाम हो जिनको उसने चुन लिया। और यानी किस चीज के लिए चुन लिया? अपने दीन के लिए, अपना पैगाम पहुंचाने के लिए। और ये सिर्फ अल्लाह ही चुनता है। ये जिसको अल्लाह चुन ले, उसके चुने हुए ही अहले कुरान होते हैं, जो कुरान की तालीम पाते हैं, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, उनको भी अल्लाह ही चुनता है। तो ये सोच लें कि अगर मैं कुरान करीम सीख रही हूँ, समझ रही हूँ, और इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालने की कोशिश में लगी हुई हूँ, तो इस पे भी मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह ताला ने मेरा चुनाव अल्लाह ने मुझे चूज किया मिलियंस ऑफ लोगों में से। अल्लाह खैरुन अम्मा युशरिकून, क्या अल्लाह बेहतर है या वो जो ये शरीक ठहरा रहे हैं? क्या अल्लाह बेहतर है या अल्लाह के सिवा जिनकी भी ये इबादत कर रहे हैं, उस अल्लाह को छोड़ के, खालिक मालिक राजिक रब को छोड़ के जिनकी भी ये इबादत कर रहे हैं, क्या वो बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पढ़ते थे इस आयत को तो फरमाते थे बल लिल्लाही खैरुन व अबका, अल्लाह ही बेहतर है और बाकी रहने वाला है। यहाँ पे पूछा गया ना अल्लाह खैरुन अम्मा युशरिकून, यहाँ वो है। और आगे भी हम पढ़ेंगे अल्लाह ताला ने फिर वो दलाइल दी है, या इलाहु माल्ला अ इलाहु माल्ला, हर आयत के तकरीबन एंड पे जाके ये अल्फाज हैं। फिर बताओ फिर अल्लाह के साथ कोई और भी है शरीक, बताओ फिर अल्लाह के साथ कोई और भी है शरीक। तो ये यानी कंटिन्यूएशन है ना इसकी, अल्लाह बेहतर है या वो है? अल्लाह तो तुम्हारे लिए यही करता है। अल्लाह ताला हमें शिर्क से महफूज रखे, और अल्लाह ताला इन बुराइयों की कबाहत और इनकी नफरत हमारे दिलों में डाल दे, और अल्लाह ताला हमें भी और हमारी नस्लों को भी इन तमाम बुराइयों से महफूज रखे जो पिछली कौमों को के ऊपर गजब का और अजाब का बाइस बनी। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये पारा मुकम्मल हुआ। अल्लाह ताला हम सबसे कबूल फरमाए, अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। थोड़ा सा अभी मैं आपको बताना चाहती हूँ जो चूंटी का हमने पहले पढ़ा था, और चूंकि इस सूरत का नाम भी सूरत नमल है, तो थोड़ी चूंटी के बारे में थोड़ी सी मालूमात आपको देना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला की जो बेशुमार उम्मतें हैं ना, उनमें से एक चूंटी भी एक मुस्तकिल उम्मत है, एक ग्रोह है,
ایک چونٹیوں کا عالم ہے، اور رب العالمین ہے نا، تو ایک چونٹیوں کا بھی عالم ہے. تو جو حیوانات کے جو ماہرین ہیں انہوں نے ریسرچ کیا تو پتا چلا کہ چونٹی جو ہے جتنی حشرات الارض ہے نا ان میں سب سے زیادہ عقل مندور ہے، اور اپنی زندگی کو بڑی ایک سسٹمیٹک طریقے سے چلاتی ہیں. ماہرین حیوانیات نے سال ہا سال جو تجربے کیے، بےچارے اتنی دیر تجربے کرتے ہیں پھر ان کو تھوڑی بات سمجھ آتی ہے. سلیمان علیہ السلام دیکھیں اس وقت سمجھ گئے تھے اس کی بات کو بھی اور ان کی ساری جو چیزیں تھیں. تو ان سے جو انہوں نے ریسرچ کی ہے ان سے پتا چلا ہے کہ یہ حقیر ترین سا چھوٹا سا جانور جو ہے اپنی زندگی اجتماعی اور نظام سیاسی میں بہت ہی عجیب ہے. حیات اجتماعی میں یعنی اپنی جو زندگی ہے نا، جیسے یعنی جیسے یہ ساری مل کے رہتی ہیں اس میں بہت ہی عجیب ہے، اور انسانی عادات سے بہت قریب ہے. یہ حیرت کی بات ہے. آدمیوں کی طرح، انسانوں کی طرح چیونٹیوں میں بھی خاندان ہیں اور قبائل ہیں، اور ان میں آپس میں تعاون کرنے کا جذبہ ہے، کوپریٹ کرتی ہیں ایک دوسرے سے اور کاموں کو تقسیم کرتی ہیں، یہ اس کا کام ہے، یہ اس کا کام ہے، یہ ان کا کام ہے. اور اسی طرح ان کا ایک نظام حکومت بھی ہے. یہ چیزیں کافی ساری سملر ہیں جو انسان کرتے ہیں، اسی طرح یہ ہیں. جب کوئی دشمن چیونٹیوں کی بستی کا رخ کرتا ہے تو سب چیونٹیاں کام روک دیتی ہیں اور لشکر دشمن سے مقابلے کے لیے نکلتی ہیں. پہلے ان میں سے ایک آگے جاتی ہے تاکہ دشمن کے متعلق اطلاعات حاصل کرے اور جا کے اپنی قوم کو بتائے. سبحان اللہ، ایسے لگ رہا ہے کوئی لوگوں کی بات ہم پڑھ رہے ہیں، انسانوں کی. تو چنانچہ وہ واپس جا کر سب کو بتاتی ہے، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت سلیمان علیہ السلام کے اس میں بھی ایسا ہی واقعہ ہوا نا. حالانکہ یہ میں آپ کو ان کے واقعے سے نہیں بتا رہی ہوں، یہ یورپی جو ریسرچ ہوئی ہے بہت عرصہ تک انہوں نے ریسرچ کی، اس سے انہوں نے نکالا یہ سب. تو پھر وہ واپس جا کے وہ ساروں کو بتاتی ہے جو کچھ اس نے معلومات حاصل کی ہوتی ہیں. پھر تھوڑی دیر بعد تین یا چار چونٹیاں نکلتی ہیں اور ان کے پیچھے چونٹیوں کا ایک پورا لشکر ہوتا ہے. پھر جو مقابلے پہ آتا ہے یہ اسے ڈستی بھی ہیں، کاٹتی بھی ہیں، یعنی وہ اپنی اپنی وہ اس کی اپنے لشکر کی وہ نمائندہ ہوتی ہیں، وہ بھی ان کا جیسے ایک لیڈر ہوتا ہے. غرض چونٹی بظاہر تو ایک حقیر سا کیڑا ہے، لیکن فی الواقع وہ ایک بڑا عقل مند اور بڑا ہی پلاننگ کے ساتھ چلنے والا جانور ہے. اور نہ صرف چونٹی بلکہ دیگر تمام حیوانات، چرند پرند، حشرات الارض، کیڑے مکوڑے اور جتنی بھی اللہ کی جاندار مخلوق ہے سب کا ایک ایک جہان ہے، اور اس کے اندر کیا کیا کمپلیکسٹیز ہیں وہ انسان نہیں جان سکا ابھی تک. سبحان اللہ. تو یہ سورۃ النمل سے متعلق، جس چیز کو ہم کچھ نہیں سمجھتے ہیں تو نیکسٹ ٹائم دیکھیں گے تو پھر سوچیے گا کتنی عقل مند رہی، اور اس کو کس نے یہ سکھایا، یہ عقلیں اس کو کس نے دی، اس کو کوئی انسان تو نہیں پڑھانے آئے کہ تم ایسے کرو، اس طرح پلاننگ کرو، تمہیں یہ کرنا ہے، تمہاری ایک ملکہ ہونی چاہیے، تمہاری حکومت ایسے ہونی چاہیے، یہ کس نے اس کو سکھایا؟ اس کے تو برین کو بھی نہیں ہم جان سکتے، وہ اتنی چھوٹی ہے کہ ہمیں تو چونٹی بھی اکثر نہیں نظر آتی، اس کے برین کو ہم کیا سمجھے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی قدرتیں ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. تلاوت سنیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك، قال طائركم عند الله، بل أنتم قوم تفتنون.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج حفظ کریں گے آیہ نمبر 11 اور 12